Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the songs, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah. Able, oh yeah. I'm stable, oh yeah. I want the real stuff, everybody listen up. Cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me. I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो सभी लोग? वेलकम बैक टू अनदर लाइव स्ट्रीम। म्यूजिक खत्म हो चुका था और मैं चेंज करना भूल गया था विंडो, रियली सॉरी गाइस। कैसे हो सभी लोग? बहुत ज़्यादा दिनों बाद लाइव आया हूँ और काफ़ी सारी बातें करनी है गाइस आज तो। बट उससे पहले आप सभी लोग अपना हाल चाल बता दो, क्या चल रहा है भाई सबकी ज़िंदगी में? उम्मीद है बढ़िया ही चल रहा होगा, इधर भी बढ़िया ही चल रहा है। ओपी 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 भाई, लेट ओपी कोई स्पैम नहीं कर रहा आज, ये चीज़ ओह नहीं लो भाई, मैं बोला ही था लेट ओपी कोई नहीं स्पैम कर रहा। और मुंबई म्यूजिक ने लेट ओपी स्पैम, मतलब स्पैम नहीं, अकेले बंदे ने मैसेज कर दिया है, कोई नहीं ब्रो मैं लेट हूँ, तो आज आपको हक है लेट ओपी स्पैम करने का, मतलब कुछ ज़्यादा ही लेट हो गया मैं। बट कोई दिक्कत की बात नहीं गाइस, आज बहुत सारी बातें करनी है और आज हम लोग खेलने जा रहे हैं पार्कौर माइनक्राफ्ट में, तो बहुत मज़ा आएगा। और मैं सच्ची बताऊँ तो ये मेरा पहली बार है कि मैं माइनक्राफ्ट में पार्कौर खेलने जा रहा हूँ। मैंने देखा वो होता है बट मजा आने वाला है। बट उससे पहले गाइस बातचीत कर लेते हैं थोड़ी, देखते हैं आज स्ट्रीम पर सबसे पहले कौन ज्वाइन हुआ है। सोहम भाई कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। हेलो जून बोहरा भाई कैसे हो, चूरन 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 भाई खतरनाक। नितिन भाई कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। हेलो रॉर अरुण कैसे हो, हे गेमिंग इंसान। हे आदित्य, हे सोहिल कैसे हो ब्रो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। हेलो मोहम्मद मोहम्मद उमेर मेमोन, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम ब्रदर। आज किसी YouTube पे रेड मारो, ओके ब्रो आज आज ना स्ट्रीम एंड करने से पहले पक्का किसी ना किसी पे रेड कर देंगे, ठीक है। मैं पता क्या सोच रहा हूँ कि एक ना अलग टाइप से रेड की स्ट्रीम करी जाए, जिसमें हम लोग सिर्फ रेड करेंगे और अलग तरीके से, क्योंकि ना देखो रेड से ये होता है कि बंदे को ना थोड़ा सा सपोर्ट मिलता है, तो रेड करना भी जरूरी है।
हालांकि हाँ मेरे पे कभी रेड नहीं हुआ जब मैं स्ट्रीम करता था, बट कोई नहीं, हम करेंगे, सब पे करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। कनिका वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। हेलो तंजन सैनी, कैसे हो ब्रो, शाउट आउट टू यू, सभी का स्वागत है गाइस। क्या हाल चाल सबके, लेट ओपी रफीदुल भाई खतरनाक है, लेट हैं आज, लेट है तो आप स्पैम कर सकते हो थोड़ा बहुत लेट ओपी, बट हाँ मजा आने वाला है गाइस। बाकी आप में से किस किस ने गेम ऑन का टीजर देख लिया है जल्दी से पहले चैट में बताओ, मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों ने देख लिया होगा। 18,000 पीपल ज्वाइन हो चुके हैं एंड मुझे पूरी उम्मीद है कि सभी ने देख लिया होगा गेम ऑन का टीजर। अगर देखा है तो गाइस जल्दी से बताओ मेरे को पहले चैट में, यस या नो। हेलो सोहित ब्रो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। खतरनाक भाई, देखते हैं किस किस ने देखा है, पता तो चले भाई कौन कौन सी आर्मी अपनी, कुछ ज्यादा ही ओपी है वैसे अपनी आर्मी भाई, पूरी ओपी है, खतरनाक है। आई लव यू गाइस, बहुत प्यारा सपोर्ट है यार आप लोग का। मरगिन भाई वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। हेलो गेमिंग बादशाह, कैसे हो सर। अरे बहुत बढ़िया ब्रो, आप बताओ कैसे। मिस्टर गेमर दीक्षित लपा सब ब्रो, थैंक, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। जनाब भाई कैसे हो, दीक्षण ब्लॉग्स वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। हे श्याम, ओके सबने भाई, सब लोग मैं चल रहा है चैट में, सभी ने देख लिया, बहुत सही यार। अच्छा सही बताना आप लोग को टीजर कैसा लगा, मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि यार अच्छा ही है, आप लोग को कैसा लगा मेरे को ये बताओ, क्योंकि मैंने सोचा था ना कि कुछ नया ट्राई करते हैं, आप लोग को कुछ नया कंटेंट, अलग से कंटेंट देने की कोशिश करते हैं। तो 2021 में सीधा स्टार्टिंग ये अपनी म्यूजिक वीडियो से हुई है, तो आप 10 में से ना कितने नंबर देना चाहोगे मुझे ये बताना टीजर पे। खैर म्यूजिक वीडियो तो कल आने वाला है 20 जैन, कल सुबह 9 बजे, तो सब लोग रेडी रहना। बाकी टीजर पर कितने नंबर दोगे पहले मेरे को ये बताओ, एकदम रियल बताना भाई। देखो अगर आपको लगता है कि हाँ भाई अच्छा नहीं था, 10 में से 5 ही देने चाहिए तो 5 ही देना, अगर आपको लगता है हाँ बढ़िया था, 10 में से 10 ही कम है तो 10 में से 10 भी दे सकते हो, बट आपको जितना जैसा लग रहा है एकदम, मतलब कि मैं चाह रहा हूँ एकदम रियल रिव्यू करो, ये नहीं कि हाँ भाई उज्जवल भाई ये का है तो बढ़िया ही है, बढ़िया ही है, ऐसा नहीं, एकदम रियल रिव्यू करो ताकि उसमें जो जो कमियां मैं नेक्स्ट टाइम उसे और इम्प्रूव करूँ, और अगली बार कल को कुछ नया आए तो एकदम नेक्स्ट लेवल आए। ओपी ओपी भाई, सभी लोग चैट में ओपी स्पैम कर रहे हैं, लव यू गाइस, खतरनाक भाई। एंड बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट थी भाई माइनक्राफ्ट लाइव करो करो करो, बहुत दिन हो गए लोग गाइस फाइनली माइनक्राफ्ट लाइव। 10 में से 10, 10 में से 9 लीजन गेमिंग, हाँ ठीक है, मतलब अगर एवरेज देखा जाए तो आप लोग को एक बंदे ने 2 नंबर दे दिए, बट कोई नहीं ब्रो, पक्का अगली बार आपको ऐसा कंटेंट मिलेगा कि आप 10 में से 10 दोगे ऐसा जरूरी नहीं है भाई, लेकिन मुझे अच्छा ये लग रहा है कि आप एक्चुअल रिव्यू कर रहे हो, थैंक यू गाइज। वैसे मैक्सिमम 10 में से 10, 5, 8, 6, 7 मैक्सिमम, तो यार मेरे को 10 या 9 नजर आ रहा है, लव यू गाइज, कहता ना यार। देखो मेरा ना ये फर्स्ट ट्राई था, अब इन सब मैं उसके बारे में जो जो उसमें बीच में सीन हुआ ना, कैसे ऑडियो अपना रिकॉर्ड हुआ, कैसे वीडियो शूट हुई, उस चीज़ का जो एक्सपीरियंस है ना, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ उसे शेयर करने के लिए। कि देखो मेन क्या होता है ना, फर्स्ट टाइम जो होता है ना कि हाँ भाई फर्स्ट टाइम कोई म्यूजिक वीडियो शूट हो रहा है, तो जो माहौल बनता है वो बड़ा नेक्स्ट लेवल होता है, तो मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ उस एक्सपीरियंस को शेयर करने के लिए। तो भाई और कभी करेंगे, अभी मुझे नहीं पता, अभी करना चाहिए कि गाइस और कभी करें, पहले चैट में बताओ। एक्सपीरियंस बहुत खतरनाक था भाई, मतलब ऐसा ऐसे ना एकदम थोड़ी हवा सी खराब हो जाती है भाई अंदर से। अब हर किसी की नहीं होती होगी मुझे पता है, कुछ कुछ बंदे तो भाई एकदम फुल खतरनाक कॉन्फिडेंस वाले होते हैं भाई, बट मैं एकदम खतरनाक कॉन्फिडेंस वाला नहीं हूँ, मतलब आउट ऑफ कॉन्फिडेंस भी नहीं चले जाता, एकदम लिमिट में रहते हैं बट हाँ जो भी था एक्सपीरियंस यार बहुत ज़्यादा बढ़िया था, मैंने सोचा नहीं था कि इतना ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा, क्योंकि मेरे अंदर ना एक छोटा सा डर था कि फर्स्ट टाइम है यार क्या होगा, कहीं उस दिन मेरा गला ना खराब हो जाए, मैं कैसे गाऊंगा तो ये सब सीन होता है। बाकी 10 में से 10 ही नंबर दे रहे हैं सभी लोग, थैंक यू सो मच गाइस। बट हाँ जिसको अच्छा नहीं लगा, मुझे पता हर किसी को शायद अच्छा ना लगा, क्योंकि हर बंदे को ना अलग टाइप का सीन रहता है, किसी को इस टाइप की म्यूजिक वीडियोस अच्छी लगती है, किसी को अलग टाइप की लगती है, तो नेक्स्ट टाइम और अच्छा करेंगे, जो सबको अच्छा लगेगा। तेरी सभी लोग भाई चैट में अभी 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 ना ना ना, इस पे ना एक डेडिकेटेड वीडियो बनाएंगे यार, ये बहुत अलग लेवल चीज़ है यार, तो मतलब इस पे एक वीडियो भी बना देंगे, अगर स्ट्रीम पे मैं करूँगा तो ना उसमें बहुत सारी चीज़ें मिस हो जाएगी, तो मैं चाह रहा हूँ कि ना एकदम अच्छे से मैं एक एक चीज़ बताऊँगी, क्या क्या हुआ था, कैसे हुआ था, कैसे दिमाग में आया प्लान, तो सोच रहा हूँ मैं उस पर कि एक वीडियो बनाई जाए। हैप्पी बर्थडे अरे ब्रो आप, चलो कोई नहीं, थैंक यू सो मच, मतलब 12 को था बट मेरी भी गलती है, मैं काफ़ी दिनों बाद लाइव आ रहा हूँ, एंड थैंक यू सो मच यार। लिजार्ड एम फोर वाई टी ओके। निशान भाई कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। हेलो कुशाग्र टेक्निकल, स्वागत है ब्रो आपका भी, एक्साइटेड फॉर द सॉन्ग कमिंग टुमारो, लव यू ब्रो द इंडियन ब्लॉगर।
एंड गाइस आप लोग को आज की GTA की वीडियो कैसी लगी ये भी मेरे को बता ही दो यार चैट में। मतलब यार देखो आज वाली जो GTA की वीडियो है ना ये मेरे प्लान में तो काफ़ी टाइम से थी कि भैया ऐसे ऐसे करनी है, बट ये मैं सच्ची बता रहा हूँ मैंने बहुत तेज़ी में बनाई है ये वीडियो, तो इसके अंदर शायद से कुछ आपको छोटे मेरे को लग नहीं रहा कि आप लोग को छोटी मोटी मिस्टेक मतलब इसमें है, पता है जैसे कहीं कहीं पर ना मेरी एनर्जी थोड़ी सी डाउन हो गई है क्योंकि लास्ट डे मैंने इंस्टा पे स्टोरी डाली थी कि मैं थोड़ा बहुत ना बिजी चल रहा था। मैंने जब यार देखी ना आके मैंने सोचा कि घर, फिर जब मैं घर आया और मैंने कमेंट्स रीड करी ना मैंने देखा यार सब लोग कह रहे भाई GTA की वीडियो डालो, इंस्टा पर मेंशन आ रहे थे यार रियली सॉरी। मुझे भी लगा कि यार कुछ ज़्यादा ही दिन हो गए हैं तो इसलिए मैंने पहले स्टोरी डाली कि भाई चिल करो अब वीडियो आने वाली है कल आ जाएगी, पर मैंने कल भले ही सुबह 9 बजे तो नहीं आ पाई क्योंकि यार मतलब थोड़ा सा ना मैं लेट हो गया था और मैं उस वीडियो में ना आपको मेरी थोड़ी सी एनर्जी कम दिख रही होगी, बट हाँ बढ़िया थी वीडियो। आप लोग को कैसी लगी एक बार उनको चैट में बता दो यार। बाकी वीडियोस से ना एनर्जी उसमें मेरी थोड़ी कम दिख रही होगी क्योंकि सही में थी, और मैं सही बताऊं तो आज मैं सुबह मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत करी है, ऐसा कोई सीन नहीं है मेरा, बताया ना भाई स्केड्यूल थोड़ा भाई ख़राब चल रहा है यार कुछ उठने सोने का टाइम फिक्स ही नहीं है भाई, तो सीन यही है बस। अभी मैं सुबह मैं सोया था 12 बजे और अभी मैं 6 बजे उठा हूँ भाई, खतरनाक 6 घंटे की नींद मारी आज तो बस वाली, बीच में एक बारी उठा था वैसी थंबनेल बनाने के लिए, टोटल आप कह सकते हो हाँ सो गया हूँ थोड़ा, बट कोई नहीं यार बढ़िया है मज़ा आ रहा है, होना चाहिए भाई हर काम होना चाहिए, बट एक कमी है अभी बस लाइफ में वो है जिम के यार, मतलब एक्सरसाइज नहीं हो पा रही है, मतलब ऐसा नहीं है हो नहीं पा रही, मेन टाइम का थोड़ा सीन हो रहा है, बट मैं कोशिश कर रहा हूँ नेक्स्ट वीक जिम ज्वाइन कर लूँ या फिर अगर जिम ज्वाइन हो जाएगा ना तो एकदम सब कुछ परफेक्ट हो जाएगा, वरना अगर घर में एक्सरसाइज करूँगा तो वो और भी ज़्यादा बढ़िया है, देखते हैं। बाकी किल एंड ड्रैगन ब्रो करेंगे स्पीड रन दोबारा करेंगे, बट आज पार्कौर खेलने का बहुत ज़्यादा मन कर रहा है। एंड यार जो भी स्ट्रीमर ज्वाइन है फटाफट से गाइस लाइक का बटन भी दबा दो, फटाफट से गाइस बिना किसी देरी के लाइक का बटन ठोक डालो, आज की स्ट्रीम पर कोई एम वेम नहीं है कितने लाइक जाने वाले। वैसे यार एक चीज़ ने मेरे को चैट में बताना कि आज आपको स्ट्रीम का नोटिफिकेशन आया था, क्योंकि जो GTA की मैंने वीडियो डाली थी ना उसका भी नोटिफिकेशन बंदों को गया नहीं है। मेरे जो 3-3 फ़ोन है मतलब मेरे खुद के नहीं, मेरे घर में जो 2-3 फ़ोन है उसमें भी यार नोटिफिकेशन आया नहीं आज की GTA की वीडियो का, और जो बंदे कमेंट कर रहे हैं वो भी शायद ना मेरे को लग रहा है सबको नोटिफिकेशन नहीं गया, कुछ परसेंट बंदों को ही गया है, तो एक बार मेरे को आप बता देना कि आपको लाइव स्ट्रीम का आया कि नहीं आया। GTA का तो मेरे को पक्का पता है नहीं आया, लाइव स्ट्रीम का देखता हूँ मेरे फ़ोन में नहीं आया, लाइव स्ट्रीम का भी नहीं आया मेरे फ़ोन में, तो भाई गलत सीन यार, यार नोटिफिकेशन जाना चाहिए, मैंने तो बेल आइकन भी दबा रखा है बट कोई नहीं। बट इस पार्कौर ब्रो बस आप देखो मज़ा आएगा पार्कौर में, ऐसे छलांगे मतलब कि ना एक टाइप से बहुत अलग टाइप का मैप होगा आसमान में माइनक्राफ्ट में, जिसमें काफ़ी ज़्यादा ना बस हमें ना जंप मार मार के अलग अलग ट्रिक्स लगा के उसको पार करना है, जैसे हम फॉल गाइज में नहीं करते थे हम लोग, फॉल गाइज में आप लोग को पता होगा ताकेशीस कासल कुछ इस टाइप का होने वाला है, बट ये माइनक्राफ्ट में है तो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हो किस लेवल पे होगा, काफ़ी ज़्यादा तगड़े लेवल पे होने वाला है, आसमान में होंगे हम लोग और काफ़ी अलग होगा मेरे हिसाब से, मैंने कभी खेला नहीं है तो मेरे को जहाँ तक लग रहा है ना ये थोड़ा आसान होगा फिर धीरे धीरे मुश्किल होता जाएगा, और जो मैप मैंने डाला है ना ऐसा नहीं है पार्कौर में एक मैप होते हैं बहुत मैप है, अनलिमिटेड मैप होते हैं बंदे बनाते हैं, तो जो मैंने डाला है शायद से वो सबसे बड़ा मैप है उसमें ऐसा लिखा तो है लॉन्गेस्ट मैप ऑफ पार्कौर, अब पता नहीं भाई हो सकता है। जोगिंदर कुमार थैंक यू सो मच ब्रदर, पबजी खेलो ब्रो, पबजी जब आएगा तब खेलेंगे, इंडिया वर्जन देखो लगता है कि जल्दी आ जाएगा। बाकी हाँ यार आप लोगों ने फौजी का किस किस को इंतजार है मेरे को बताओ, फौजी तो भाई पक्का खेलेंगे 26 जनवरी को कोई दिक्कत नहीं है, आते उसी दिन लाइव हो जाएगा इस 26 जनवरी को सुबह सुबह, पता नहीं गेम कब लॉन्च होगा मेरे को ये नहीं पता, क्या पता रात में तो नहीं लॉन्च करेंगे, सुबह ही लॉन्च होगी जहाँ तक है, या फिर हो सकता है शाम को लॉन्च हो, बट अगर हाँ सुबह सुबह कर देंगे ना एकदम या फिर रात में 12 बजते 26 जनवरी को तुरंत लॉन्च हो जाएगी तो भाई अगले दिन सुबह लाइव लगा देंगे खेलेंगे पूरी खेल डालेंगे, मतलब पूरी तो खैर वो ख़त्म नहीं होने वाली स्टोरी मोड नहीं है वो, मतलब खेलेंगे अच्छे से पूरी समझेंगे। प्लीज़ प्ले सीरीज माइनक्राफ्ट पॉकेट एडिशन इन मोबाइल, ब्रो देखो पॉकेट एडिशन मैंने जब स्टार्ट करी थी ना तो मैं बेडरॉक ही खेलता था, बट सीन ये है ना कि यार बेडरॉक भी अच्छा है, मैं ये नहीं कह रहा बेडरॉक बेकार है, बट मेरे हिसाब से जो जावा वाला है ना उसमें काफ़ी ज़्यादा एडवांस फीचर हैं बेडरॉक से, बट हाँ मैं मोबाइल में भी खेलता था, देखते हैं इन फ्यूचर कंटिन्यू करेंगे, अभी तो फिलहाल बेडरॉक वाले बंदों के लिए सर्वर पे काम चल रहा था बट अभी थोड़ा काम रुक रखा है क्योंकि कुछ सीन है भाई उसमें अलग,
वो मैं ट्वीट वगैरह पे एक्सप्लेन कर दूंगा, वो एकदम छोटा मोटा सीन नहीं है भाई उसके, मतलब सर्वर तो तुरंत स्टार्ट हो जाएगा, आप लोग जितने भी मोबाइल प्लेयर्स हो सारे आकर खेल सकते हो, बट दिक्कत यह है कि उसमें जो एंटी चीट वाला सिस्टम है ना गाइज, वो लग नहीं पा रहा है। अगर कोई बंदा चीट कर कर आता है तो अगर आप जैसे घर वर बनाते हो ना तो वो आपके सारे घर तोड़ देगा, तो वो काम हो नहीं पाएगा, तो इसीलिए अभी उसका स्टार्ट नहीं हो रहा है, वरना सर्वर तो तुरंत स्टार्ट हो जाए। मेन एंटी चीट का सिस्टम है ना वो हम सेट नहीं कर पा रहे हैं, जल्दी से देखते हैं अगर कोई डेवलपर हमें मिलता है तो। अगर आप में से भी कोई मतलब पॉकेट एडिशन का डेवलपर है, फिर बेडरॉक एडिशन का डेवलपर है, तो प्लीज़ यार डिस्कॉर्ड पर आ जाओ हमारे, वहाँ हमारे जो मतलब मोड्स हैं उनसे आप बात कर लो एक बारी। ऐसा नहीं है वो रिप्लाई नहीं करेंगे, आप बात करना, रिप्लाई आपको मिल जाएगा। डीजे आयुष भाई कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम भाई, बिग फैन, लव यू टू ब्रो। जोगिंदर कुमार कैसे हो भाई, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। हेलो देवार्या, हेलो शेख हमीदा, हेलो हरुण सिंह, हेलो रोहित कुमार। उज्ज्वल भाई मुझे आपकी वीडियो से ज़्यादा आपकी कमेंट्री ओपी लगती है, लव यू भाई। रोहित कुमार लव यू टू ब्रो, थैंक यू सो मच। टी एस जी बॉय कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम ब्रो। हेलो सुचिता, बिग फैन सर जी, लव यू टू। टेक्निकल गेमर कैसे हो ब्रो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। गाइज आप लोग को आज मेरी आवाज़ थोड़ी अजीब अजीब लग रही है क्या, या आइसक्रीम खानी छोड़नी पड़ेगी भाई, गलत चीज़ है भाई, आइसक्रीम वाइसक्रीम नहीं खानी चाहिए यार। थोड़ी देर तक ही मज़ा आता है बस, जब तक वो आइसक्रीम चलती है, उसके बाद अगले दिन पूरा भाई मेरा तो गला बहुत जल्दी ख़राब होता है, ठंडा पानी से नहीं होता बट आइसक्रीम से मेरा तुरंत हो जाता, पता नहीं क्या सीन है। ठंडा पानी तो भाई मैं जितना भी पी लूँ मेरा गला नहीं ख़राब होता, पूरी गर्मी मैंने दबा के ठंडा पानी पिया है पर गला नहीं ख़राब हुआ, बट जैसे ही आइसक्रीम मैं खाता हूँ ना भाई ये अगले दिन ही खिल जाती है, तो मैं भी छोड़नी पड़ेगी भाई, बिल्कुल ही छोड़नी पड़ेगी। मतलब मैं वैसे छोड़ ही रखी थी यार, कभी कभार जैसे मौका मिल जाता है तो खा लेता हूँ, अगर कई बंदे की कोई दुकान पे दिख जाती है तो भाई फिर लेनी पड़ जाती है, फिर मतलब मन नहीं बैठता फिर बढ़िया है। लव यू ब्रो, बिग फैन शशंक रावत ब्रो कैसे, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। बिग एसी, अरे भाई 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 बिग एसी से ऊपर क्या हो सकता है, बिग डक्ट डक्ट बोलो ब्रो, डक्ट। गाइस किसी को फैन की फुल फॉर्म पता है क्या, फैन की फुल फॉर्म तो होती होगी ना यार, फैन पता नहीं मेरे को, मैंने कभी चेक नहीं करा, होती है तो गाइस चैट में बताओ, मैं एक बार चेक करता हूँ गूगल पे। फैन का मतलब फैन का मतलब वो तो होता है तो पंखे वाला फैन होता है, मेन फुल फॉर्म क्या होती है, नहीं नहीं ये तो कोई और ही फैन आ रहा है भाई यहाँ पर, प्री अमीनो नाइट्रोजन, ये तो केमिस्ट्री में पहुंच गए भाई भाई ये अलग ही सीन चल रहा है। नहीं गाइस फैन एक नॉर्मल वर्ड ही है, ठीक है ठीक है। यहाँ एक अमेजोन आ रहा है भाई, अमेजोन से फैन ले लो चलो कोई नहीं, नहीं होती गाइस फैन की कोई फुल फॉर्म नहीं होती, फैन शायद से खुद एक अकेला वर्ड है। ओके 35 के पीपल्स हो चुके हो, 39 के लाइक्स है, 391 है, 39 के हैं, एक मिनट। ओ भाई साहब, भाई जितने तो अपने व्यूअर्स हैं उससे ज्यादा लाइक्स हो रखे हैं, लव यू गाइस, ये भी ना कमाल की बात, अगल बगल वाले बंदों का फोन छीन के लाइक मार दिया लग रहा है आप लोगों ने, लव यू टू गाइस। सिद्धार्थ वर्मा थैंक यू सो मच ब्रदर फॉर बिकमिंग अ मेंबर। भाई आयुष आपके जैसा यूट्यूबर कैसे बने प्लीज बताओ। यार देखो ऐसा कोई सीन नहीं है, बस आप अगर यूट्यूब पे आ रहे हो तो बस ये सोच कर आओगे भैया पैसे नहीं कमाने, पैसे कमाने के लिए नहीं आना है, सब्सक्राइबर या फिर फेमस होने के लिए नहीं आना। अगर आपको यूट्यूब पर आना है तो आप पहले अपना अगर आपको गेमिंग में पैशन है या फिर जिस भी चीज़ में पैशन है उसको फॉलो करो, अपने ड्रीम्स को ट्रू बनाने की पूरी कोशिश करो, पूरी ताकत लगा दो, बट हाँ हार नहीं माननी भाई, देखो लगे रहना पड़ेगा। और ये नहीं कि यूट्यूब पर आ रहे हो तो सिर्फ यूट्यूब पे ही रहो, बाकी जो अपना पढ़ाई चल रही है तो उस पर भी आधा फोकस रखो, आधा यूट्यूब पे, जब फ्री टाइम मिले तो यूट्यूब पे आओ, मतलब उस टाइम पर वीडियोस रिकॉर्ड करो, और रेगुलर तो आपको रहना ही पड़ेगा। गेमिंग बादशाह सेप्टिलियन खाओ लास्ट सुपर चैट मिस कर, अरे अरे भाई भाई सॉरी यार। गेमिंग बादशाह कैसे हो सर, अरे गेमिंग बादशाह बहुत बढ़िया, लव यू टू ब्रो। थोड़ी बहुत मिस हो जाती है यार सॉरी, कभी कभार क्या होता है ना चैट न्यू वाली नीचे से आती है, कभी ऊपर से आती है, मैं कन्फ्यूज हो जाता हूँ थोड़ा। अब अपनी GTA 5 वीडियो हर दो दिन में ला, भाई यही होता था यार, पर अभी हाँ वो दोबारा कंटिन्यू होने वाला है कुछ दिनों में, दो दिन तो नहीं पर ऐसा हो जाएगा कि एक GTA की वीडियो फिर एक अलग वीडियो फिर एक अलग वीडियो फिर GTA की वीडियो फिर Minecraft फिर अलग वीडियो फिर GTA की वीडियो फिर Minecraft फिर अलग वीडियो फिर GTA की वीडियो, ऐसा कर देंगे गाइस, तो GTA लवर्स भी एकदम खुश रहेंगे, मैं भी खुश, सब खुश, मजे आ जाएंगे। ओके गाइस अभी फिलहाल हमें गेम स्टार्ट करना चाहिए या फिर बातचीत ही करते रहनी चाहिए, जल्दी से बताओ यार चैट में। कट्स कट्स इस चीज़ में कर दो, GTA ऑनलाइन खेलो। हाँ मैं सोच रहा हूँ कि कल भी हम लोग लाइव स्ट्रीम करें एंड कायो पैरी को हाइस्ट मारें, बाकी मेरे को ऐसा एक बंदे ने मेंशन करा था
देखते हैं भाई। एंड 48 के लाइक्स हो गए, लव यू गाइस, खतरनाक यार। बढ़िया है बॉस पुअर भाई। भाई स्ट्रीम स्टार्ट होते ही दो दो में चार मेंबर आ गए, मेरे को दो ही दिख रहे हैं, कोई नहीं रेले। सॉरी यार जो दो लोग को मैं नहीं, मेरे को ना यहाँ पर देखो यार नोटिफिकेशन नहीं आया इसलिए सॉरी। बट बॉस पुअर ब्रो थैंक यू सो मच फॉर बिकमिंग अ मेंबर। पता नहीं यार जो बाकी दो थे मैं दिखा तो यहाँ पर रहा है कि चार आ गए हैं बट बाकी दो नजर नहीं आ रहे, रेले सॉरी गाइस। वॉच डॉग्स लीजन भाई, देखो वॉच डॉग्स लीजन ना मैं पता भी क्या चाह रहा हूँ, मैंने ना एक चीज़ नोटिस करी थी वॉच डॉग्स लीजन का एपिसोड ना आने का, मैं आपको रीज़न बता देता हूँ। ये है कि देखो वॉच डॉग्स लीजन और साइबर पंक है ना, जो लोग दोनों सीरीज, पहले ही बताओ कौन कौन है जो दोनों सीरीज देख रहा है वही मेरी बात को समझ पाएगा, बाकी शायद कोई समझ नहीं पाएगा। जिसने दोनों सीरीज देखी है ना वॉच डॉग्स लीजन और साइबर पंक के जो एपिसोड देख रहा है वो समझ पाएगा। तो सीन क्या हुआ है ना, उन दोनों की कमेंट्स में मैं एक चीज़ नोटिस कर रहा हूँ भाई, दोनों गेम ना बहुत ज़्यादा सिमिलर सी हो रही है, वही हैकिंग चल रही है, वही मतलब हैकिंग वैकिंग वाला उसमें सीन जो है ना कि कैमरे उसको हैक कर लेते हैं, कि स्पाइडर वाली रोबोट वो चले जाती है। दो एपिसोड तो भाई एकदम ऐसे हो रखे हैं, साइबर पंक पूरी गेम एकदम अलग है पर दो एपिसोड ऐसे हैं ना भाई एकदम सेम है भाई, तो ना सिमिलर सी हो रही है। तो मैंने एक चीज़ देखा कि दोनों में ना ऑडियंस कन्फ्यूज़ हो रही है, कि कहानी में कन्फ्यूज़ हो रही है कि ये वाला करेक्टर कहाँ से आ गया, वो कहाँ से आ गया। तो वही मेरे को लगा वो साइबर वॉच डॉग्स। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, पहले साइबर पंक एंड कर देते हैं, उसके बाद गाइस वॉच डॉग्स लीजन कंटिन्यू करेंगे, ठीक रहेगा ना ऐसा? मेरे को लग रहा है थोड़ा वॉच डॉग्स लीजन लवर्स थोड़ा नाराज होंगे, बट हाँ देखो मेरे को भी ना, मेरे को खुद एक दिन कन्फ्यूजन हो गई थी यार कि स्पाइडर बोट, तो इसमें आपने स्पाइडर बोट देखी होगी साइबर पंक में, सेम भाई सेम, उसमें बस CTOS वाला जो सीन होता है पूरा सेम साइबर पंक में चल रहा है भाई। ये दोनों गेम बहुत ज़्यादा सिमिलर सी है कहीं कहीं भाई। साइबर पंक में तो ना मेरे को हर चीज़ की वाइब आती है, जैसे जब हम लोग स्नीक करके जाते हैं किसी बंदे को मारने के लिए तो अपनी हिटमैन वाली वाइब आती है, चुपचाप से मार के उसे डब्बे में डाल देते हैं। वो पहले मिशन में हमने देखा था कि हिटमैन वाला सीन उसमें पूरा था। हिटमैन में भी ऐसा ही होता है, जगह जगह पर ना ऐसे डस्टबिन रहते हैं ताकि हम बंदे को मार के उसके ड्रेस लेके उसे डाल दे उसके अंदर छुपा दे या फिर किसी अलमीरा में बंद कर दे। सेम सीन साइबर पंक में है, उसमें पूरी GTA वाली वाइब भी, ओपन वर्ल्ड सिटी है। और तीसरी चीज़ अपनी है ये वॉच डॉग्स लीजन वाला भाई, पूरा हैकिंग वाला सिस्टम है, तुम किसी भी कैमरे को हैक कर सकते हो किसी भी, जैसे वॉच डॉग्स लीजन में क्या होता है हम लोग किसी भी बंदे को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए उसके आसपास के जो इलेक्ट्रिक ऑब्जेक्ट होते हैं उनको छेड़ सकते हैं ताकि उनका ध्यान बिल्कुल ना जाए, तो वही सेम चीज़ इसमें भी है। खुद कन्फ्यूज़ हो गया था इसमें। गेम स्टार्ट कर दो, सुचिता करते हैं, बस दो मिनट और थोड़ी बहुत बातचीत कर लिया था भाई। कैसे वेलकम टू लाइव स्ट्रीम, गेम ऑन बोलते लव यू टू ब्रो विलवेश सथे, एंड सॉरी यार नाम अगर गलत लिया तो। शाली वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम, हे ब्रो बिग फैन, मेरे पास तो नोटिफिकेशन आया है GTA 5 का भी और लाइव स्ट्रीम का भी, डोंट वरी, अरे लव यू ब्रो। शायद यार मेरे को लग रहा है लेकिन किसी किसी को नहीं गया हुआ, बहुत से लोगों ने लिखा था कि हाँ हमें नहीं आया। रुबीना वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम, हेलो हिमांशु, पता नहीं यार क्या सीन है बट जो भी ऐसे चलते रहना चाहिए, बढ़िया है। कभी कभी नोटिफिकेशन नहीं जाता तो हाँ, लेकिन अब जाएगा मेरे को लग रहा है, पता नहीं आज मेरे को आज ही नहीं आया, वैसे तो हमेशा आता है मेरे को GTA की वीडियो का, सारी वीडियोस का ही आता है, लाइव स्ट्रीम का भी आता है, लाइव स्ट्रीम का ना लेकिन तुरंत नहीं आया मेरे को आज तक कभी, जैसे मैं हैरान हो जाता हूँ कि बंदे तुरंत कैसे ज्वाइन हो जाते हैं, क्योंकि जब मैं लाइव स्टार्ट करता हूँ मेरे को भाई 10 मिनट बाद नोटिफिकेशन आता है। तो चलो यार कभी कोई नहीं, अभी फिलहाल बहुत ज़्यादा बातें कर ली, अभी जल्दी से हम लोग अपनी गेम स्टार्ट कर लेते हैं, लेट्स गो। तो देखो यार, देखो पहले ना मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि आखिर पार्कोर सीन क्या है। बैकग्राउंड में एक म्यूजिक चला देगा, माइनक्राफ्ट का ही म्यूजिक ऑन कर लेते हैं, मैंने इसको ऑफ कर रखा था, इसको पहले मैं 12 कर लेता हूँ। माइनक्राफ्ट का म्यूजिक, वीडियो सेटिंग्स, एक सेकेंड यार, अरे अच्छा ये रही ना म्यूजिक, आई नहीं रहा माइनक्राफ्ट का ही म्यूजिक, थोड़ा सा ना एकदम पकाऊ सा ना हो जाए। बाकी आप लोग को गाइस गेम साउंड आ रहा है ना, एक बार चैट में बता दो, अच्छा दिख रही है ना माइनक्राफ्ट, ठीक है लेट्स गो। मैं चैट भी गाइस पूरी कोशिश कर रहा हूँ रीड करने के साथ साथ। अंशु गेमर्स ब्रो कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। तो यार देखो पार्कर का ना क्या सीन है, सॉरी पार्कर नहीं, पार्कोर का क्या सीन है, तो यहाँ पर ये जो आप देख पा रहे हो ना सामने की तरफ में कुछ इस टाइप के ना काफी सारे, मतलब ना यहाँ पर मैप होंगे जिसके बीच में काफी सारे, मैप नहीं है एक एक ब्लॉक होंगे, तो हमें ना ये सारा का सारा पार करना है लावा से बच के, इस पूरे के पूरे सबसे बड़े पार्कोर मैप को एंड करना है। तो मैं आपको पूरा सीन है स्टार्टिंग से एक्सप्लेन करता हूँ, बाकी एक बार ना गाइस चैट में मेरे को बता दो आप लोग को स्क्रीन या फिर गेम का ऑडियो सही आ रहा है ना, तब फिर हम लोग उसके बाद अपनी गेम को आगे कंटिन्यू करते हैं। बट एक सेकेंड भाई भाई भाई, बैकग्राउंड में कोई म्यूजिक बज रहा है ना, आ, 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 ये कॉपीराइट देगा भैया, रुको रुको इसको बंद करना पड़ेगा, ठीक है
लास्ट टाइम मेरे को उससे कॉपीराइट आ गया था, एक मैंने म्यूजिक जो चला रखा था, बट कोई नहीं। हाँ तो गाइस देखो, मैं आपको पूरा सीन बताता हूँ। शायद से जो गेम है ना यहीं पर एंड होने वाला है, तो हाँ हमें ना यहाँ से सीधा जाना है, और पता नहीं कहाँ कहाँ से हमें घूम के कैसे कैसे रास्तों को क्लियर करके, ये देख रहे हो पता नहीं कहाँ कहाँ पर हमें चलना पड़ेगा, और मुझे नहीं पता इसके अंदर भी क्या क्या होने वाला है, क्योंकि मैं पहली बार पार्कोर खेल रहा हूँ, पता नहीं इसके अंदर हमें कैसे कैसे ब्लॉक मिलेंगे। तो भी फिलहाल जल्दी से हम लोग अपनी गेम को स्टार्ट करते हैं। खाना हमें यहाँ पर काफ़ी सारा मिल गया है, बस इसमें देखो खाना ही मिला है, ताकि क्योंकि हमें और किसी चीज़ की जरूरत पड़ने नहीं वाली, हेल्थ कम होगी तो बस हम लोग अपनी हेल्थ बढ़ा सकते हैं। अभी फिलहाल गाइस जल्दी से हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना पार्कोर, सबसे बड़ा पार्कोर मैप स्टार्ट करने जा रहे हैं। एक बार ही गाइस चैट में रेडी और बेस्ट ऑफ लक जरूर लिख देना, क्योंकि मैं पहली बार खेलने जा रहा हूँ, मुझे नहीं पता क्या ही होने वाला है, और मेरे को पता है अभी बार बार गेम को पॉज करनी पड़ रही है, चैट पता नहीं क्यों फ्रीज हो जाते हैं, मैं रीड नहीं कर पाता। फिर जानदास कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम ब्रो, रेडी लिख दो गाइस चैट में एक बार सभी लोग, एंड शाउट आउट टू Fro29RAS, इसी ने मतलब जो भी है इसी बंदे ने पूरा का पूरा बनाया, तो काफी अच्छी क्रिएटिविटी है बंदे की, बढ़िया। डिस्कॉर्ड में आता हूं कभी, आपके 100 के से फॉलोअर्स हुए 1K47, इंस्टा मैसेज देख लेना ब्रो मेरे को ना आप, हाँ मेरे को मेंशन कर देना, मैं पक्का आपका जो भी मैसेज होगा रीड कर लूंगा, मेंशन में ही लिख देना, ठीक है। ओके गाइस सब लोग ने रेडी लिख दिया है, जल्दी से हम लोग ना आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ओके भाई साहब पूरा नीचे बेडरॉक है, ओके तो ठीक है, बाकी यहाँ पर लावा वावा सब कुछ नीचे आ रहा है, और वो देखो वहाँ पर नीचे एक वो पड़ी हुई है, सोल सैंड है, पता नहीं सोल सॉइल है, ठीक है। अभी पल इस पे से जंप मारनी है हमें, ओके तो शायद से ये जो ये ब्लॉक है ना ये प्रेशर प्लेट से अपना चेक पॉइंट सेट हो जाएगा, और बस इसके बाद हमें धीरे धीरे आगे बढ़ना है। ये तो अभी काफ़ी ज़्यादा सिंपल चल रहा है, पर मेरे को लगता नहीं आगे चल के इतना ज़्यादा सिंपल होने वाला है, और ये जल्दबाजी के चक्कर में, बट अपना चेक पॉइंट यहाँ सेट रहेगा, ठीक है। कोई नहीं, छोटी मोटी गलती, शिफ्ट दबा के नहीं चल रहा था ना मैं, मेन सीन ये है, ठीक है। लेट्स गो, फोर्थ पोजीशन पर हम आ गए भाई, ये धीरे धीरे ना थोड़ा सा मुश्किल होता जा रहा है। ये क्या है, इस पर चढ़ जाऊँगा ना मैं? अच्छा ये ग्लास है, ठीक है ठीक है, मैं वही कहूँ ये रस्सी कैसे लगा दी। लेट्स गो, धीरे धीरे बढ़ना है आगे, यहाँ तो मतलब इन सब चीज़ों पर ना कंट्रोल दबा के मैं चल सकता हूँ। और वो नीचे माइनकार्ट गिरी हुई है भाई, हेलो माइनकार्ट क्या कर रही है वहाँ नीचे भाई, कितना ज़्यादा बड़ा है ये, वहाँ तक ब्लॉक्स है भाई, मुझे तो लग रहा था बस यही है यहीं कहीं से, लेकिन घूम के अगर इतने से भी आऊँगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है, बट कोई नहीं, आज देखते हैं गाइस हम लोग इसे कितना कंप्लीट कर पाते हैं। अभी तो फिलहाल मैं 7th चेक पॉइंट पर आ गया हूँ, तो यहाँ से भी मैं पानी में जा सकता हूँ, नहीं नहीं पानी में शायद, पानी में चले जाऊंगा तो कोई दिक्कत थोड़ी है, ठीक है। ये काफ़ी सिंपल था, यहाँ आग मैं बुझा दूँ, यहाँ आग बुझ भी नहीं रही भाई, एक मिनट रुक जाओ, पहले यहाँ पर मैं चेक पॉइंट सेट करूँ, लावा से बचकर जाना है भाई, ऑब्सीडियन है इधर, अभी आग जल रही थी, आग बुझ गई, वाह ठीक है। पहले इधर, ओ अच्छा भाई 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 भाई, ये भाई स्पाइडर के जो ये है ना वेब, इसके अंदर मैं फंस जा रहा हूँ, ठीक है मैं यहाँ से वहाँ तक जंप नहीं मार पाऊँगा, सिंपल रास्ता ये है, इसके ऊपर चलो, इसके ऊपर, अब इसके ऊपर, लेट्स गो गाइस। हम कौन से चेक पॉइंट पे आ गए हैं, 9th चेक पॉइंट पे, ओपी इन द चैट गाइस। अभी एक सेकंड, अबे मैं अंदर आके फंस गया, मेरे को चेक करना था कौन सा रास्ता सही है ऊपर, भाई सही में लावा इधर, मैं निकल सकता हूँ क्या यहाँ से, गेट भी तो नहीं टूटेगा, गया मैं, पहले खाना खाऊंगा, कोई ना कोई तो रास्ता हो गई। अबे हेल्थ इतनी तेज जा रही है भाई, यहाँ से मैं निकल भी पाऊंगा, क्या पता उधर भी लावा हो, जरूरी थोड़ी है सेम ही होगा, निकलते हैं ऐसी की तैसी में जाए भाई, इतना ज़्यादा लावा भाई साहब। चलो कोई नहीं, अपनी गेम यहीं से स्टार्ट होने वाली, अच्छी बात यह कि अपना फूड ना अपने पास ही है, अगर फूड चले जाता ना तो दिक्कत होती मेरे को ना, पहले यहाँ से देख लेना यार, ये तो लग गेम हो रहा है यार, अच्छा, अगर हम इतने से ही देख लेंगे तो बढ़िया रहेगा, ठीक है। अबे तेरी में फिर बंद हो गया, शिट यार मेरे को दोबारा से मरना पड़ेगा, ये बहुत ज़्यादा गलत बनाया यार इधर मैं गलती से घुस गया, अब कोई नहीं मैं बेमतलब उधर नहीं जाना, इधर से चलते हैं, ठीक है। अभी तक मैं इतना बढ़िया आ रहा था, बे मतलब दो बारी मर गया भाई, देख रहे हो कैसा बना रखा है, ऊपर ऑब्सीडियन से बंद कर रखा है। 10th चेक पॉइंट आ गए, ये काफ़ी ज़्यादा सिंपल लग रहा है देखने में, पर है नहीं उतना। ओके अब किस पे जाना है, ऑरेंज वाले पे, उस पे गाइस हम लोग मैक्स कितने ब्लॉक जंप कर सकते हैं यार, एक बारी चैट में बताओ। हाउ टू फिक्स ओपन ड्राइव GL, ओपन, अच्छा माइनक्राफ्ट में ओपन ड्राइव GL का ब्रो यहाँ पर सीन होता है, वो शायद से आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा, मेरी ना एक्चुअली कभी इस चीज़ की प्रॉब्लम आई नहीं, डायरेक्ट एक्स की आई थी, बट ये इंस्टॉल करना पड़ता है ब्रो, कोई दिक्कत नहीं, आप एक बार यूट्यूब पे चेक कर लोगे ना तो आपको पता चल जाएगा, क्योंकि हर वर्जन कुछ ना कुछ सीन होते रहता है, तो एक बार आप चेक कर लेना, क्योंकि यार देखो आपका PC अलग होगा, मेरा PC अलग है, बट अभी कोई नहीं यार, मैं मैच पे फोकस करता हूँ पहले, बेहतरी इजी पे जंप नहीं कर पा रहा मैं, ठीक है। एक यार सच्ची में से एकदम अलग ही मज़ा आ रहा है खेलने में, अगर हम कुछ तोड़ पाते कितना बढ़िया रहता, मैं इसके ऊपर कैसे जाऊँगा, ठीक है। अच्छा यहाँ से जाना था भाई,
एकदम छोटे छोटे से अलग अलग ट्रैप बना रखे हैं भाई। ये मैं कहाँ अटका है पता ही नहीं चला। कोई नहीं, इसमें गाइस इतना प्रो बन जाएंगे कि एक दिन हम लोग इसको एक ही बार में कंप्लीट करेंगे, बट वो इतना ज़्यादा आसान भी नहीं होगा। यहाँ से मेरे को जंप मारना है। ठीक है ठीक है ठीक है, अब कहाँ जाना है? अबे गलत आ गया क्या मैं? अच्छा, इस पे जाना है। ठीक है ठीक है ठीक है, वहाँ जाने के लिए पहले हमें यहाँ, भाई मैं वही कहूँ कि यहाँ तो रास्ता ही बंद होगा। ओ भाई 12th चेक पॉइंट पर हम लोग पहुँच चुके हैं। धीरे धीरे करके ना गाइस गेम बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा है, मतलब अभी तक लग ही नहीं रहा था पर अभी धीरे धीरे करके हो रहा है 13 चेक पॉइंट। और भाई साहब ये मेरे को वेब में फंसना नहीं है बिल्कुल भी। ठीक है, ओ भाई बच गया, वहाँ तक मैं पहुँच जाऊँगा? शिफ्ट दबा के जाना पड़ेगा, बस यहाँ सीधा वहीं चलता हूँ। ओ भाई ये शॉर्टकट हुआ ना भाई, शॉर्टकट ले लिया, चलो बढ़िया है। ये लावा क्या भाई, ये तो गलत है थोड़ा। रुक जाओ भाई सब कैसे, ओ भाई इधर तो हर कोई जल जाएगा यार। रुक जाओ मैं उधर से जाऊँगा ही नहीं। ओह भाई साहब पिरो, ओ भाई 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 ये कैसे कर दिया मैंने, अगर मैं उसके अंदर से आता मैं पक्का मरता। यहाँ पर कोई ना कोई ट्रैप होगा मुझे ऐसा लग रहा है, कि पानी से कैसे बच के जा सकता हूँ मैं, खतरनाक चल रहा है भाई। स्वान भाई कैसे, वेलकम टू लाइव स्ट्रीम। हेलो अंशु एंड रविंद्र सिंह, थैंक यू सो मच फॉर बिकमिंग अ मेंबर। ओके तो देखो मेरे को ना पानी में यूं बीच में जंप मारनी है। ठीक है कि पानी ना मेरे को ऊपर की तरफ उछाल देगा। और नहीं ठीक है, उतना ज़्यादा हार्ड नहीं था, ये सिंपल ही था, मैं खाली पीली इतना टेंशन ले रहा हूँ। लेट्स गो, कौन सा चेक पॉइंट है? 16। तो गाइस टोटल कितने चेक पॉइंट है इसके अंदर अभी तक? तो फिलहाल मेरे को लग रहा है ना ये बहुत ज़्यादा आगे तक है वहाँ का। एक सेकंड रुक जाओ, इसको ना पहले मैं अपने चंक्स बढ़ाकर देखता हूँ कहाँ तक है ये। ओके तो शायद भाई उसके भी आगे है, रेंडर नहीं हो रहा इतना ज़्यादा बड़ा मैप है, खतरनाक यार। वो कम कर लो भाई, मैं 12 कर लेता हूँ इसे। ठीक है इतना बहुत है। 1 2 3 4 5 लेट्स गो 17 पे। अभी तक तो गाइस अपनी गेम बढ़िया चल रही है। मेरे को लग रहा है कि मैं आज में इसे एंड कर डालूंगा इतना आसान नहीं होगा लेकिन ये। ओ भाई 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 कहाँ बचा मैं यार, यहाँ कैसे जाऊँगा मैं? एक मिनट, ठीक है बच गया, ये भी सही है भाई। पूरी हर टाइप की ट्रिक लगानी पड़ जाएगी भाई आज तो। ओ भाई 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 भाई, भाई। चलो ओहो अभी इस बार तो मैं अगर एक बार भी नीचे गिरा तो मेरे को दोबारा से करना पड़ेगा। नहीं भाई ये तो गेटिंग ओवर इट से भी ज़्यादा दिमाग खराब वाला हो जाएगा फिर। चलो 18 पर मैं पहुंच गया, अब यहाँ से अच्छा यहाँ पर भाई ये लेडर्स है बट मैं ऊपर कैसे जाऊँगा यार? हाँ ये तो गलत सीन हो गया यार, इसके बाद मैं कहाँ जा सकता हूँ मेरे को ये नहीं समझ आ रहा। यहाँ पर ऊपर जाने का रास्ता है, अच्छा भाई साहब यहाँ लगी हुई है लेडर्स। ओ नहीं भाई बच गया पता नहीं कैसे, इधर से है रास्ता? नहीं नहीं जाना उधर ही पड़ेगा भाई, वो वहाँ कैसे जाऊँगा मैं? ठीक है ये मेरे को पहले इन लेडर्स पे चढ़ना है। ठीक है अब मैं लेडर्स पे जंप मार के ऐसे आना है ना, तो अगर मैं स्टार्टिंग से यूँ जंप मार के, अबे तेरी भाई कैसे जाएंगे वहाँ? ओ ओ ओ ओ ओ ओ, ओ बच गया, अभी नीचे जाता मैं सीधा बेडरॉक पे जाके गिरता। ठीक है चेक पॉइंट वैसे अपना पूरा सेट है, अगर मैं सीधा यहीं से जंप मार दूँ? नहीं यार इम्पॉसिबल सा लग रहा है तो थोड़ा। लेटर्स पे जाके हम लोग जंप नहीं मार सकते क्या पूरा? ओके मार तो सकते हैं। ठीक है मैं यहाँ तक आ चुका हूँ गाइस, ये देखो यहाँ कहाँ खड़ा हुआ हूँ भाई मैं इस टाइम पर। अब यहाँ से मेरे को अच्छा इधर आना है। ठीक है बट उधर जाना भी तो अबे इम्पॉसिबल है भाई ये तो। एक सेकेंड मेरे को लग रहा है ना पहले मुझे इस वाली लेटर्स पे जाना पड़ेगा। ठीक है अरे एक बार रास्ता पहले मैं समझ, हाँ ठीक है अभी मेरे को रास्ता समझ आ गया। उधर से मेरे को पूरा घूमना है भाई, पूरी हालत ख़राब होने वाली है अभी तो। अबे वे मैं एक एक करके नीचे गिरे जा रहा हूँ भाई, एक एक करके। ठीक है पे तेरी भाई, एक बारी मैं नीचे गिर ही जाता हूँ क्योंकि मेरे को मेरा रिस्पॉन पॉइंट यार सेट हो रखा है अच्छा खासा, मैं यहीं पर आ जाऊँगा सीधा। अरे यार पहले पूरा ऊपर जाना था फिर वही होगा, दोबारा नीचे जाना पड़ेगा भाई, काफ़ी खतरनाक हो रहा है। एंड 71 के पीपल्स आर वॉचिंग भाई, जिसने लाइक नहीं करा लाइक कर दो, एंड जो भी चैनल पर न्यू जॉइन हो यार फटाफट से सब्सक्राइब बिल्कुल कर देना यार। अबे क्या कर रहा हूँ भाई मैं, और इस बार ही ना कैसे मेरे को कर देना, बहुत हो गया। अब तुम्हें दिखाता हूँ पीरो प्लेयर। ठीक है पहले मेरे को ना, मैं गलती यही कर रहा हूँ, मेरे को इसके ऊपर चढ़ना है, मुझे पता नहीं था कि लैडर्स के ऊपर ये चढ़ जाता है। ठीक है यहाँ आ गया, यहाँ जंप करना है, यहाँ
ठीक है ओके गाइस लेट्स गो 19 पहुंच चुके हम और यहां पर तो इसको तो मैं इजीली कर दूंगा अपना कंट्रोल दबा के चलेंगे। अच्छा कंट्रोल सिर्फ ब्लॉक पे काम करता है या फिर इन ग्लासेस पे भी काम करता है? मुझे जो अपना कर्सर है ना बस ये इसके सेंटर में रखना है, मैं नीचे गिरूंगा ही नहीं। ठीक है बस सही है इजीली गाइस हम लोग पहुंचेंगे। खड़े होकर चलने में तो भैया हालत खराब हो रही है, ऐसे भाग रहना है। ओके गाइस लेट्स गो 20 पहुंच चुके हैं। ठीक है 20 और 21 तो सामने ही था भाई, चलो कोई नहीं चेक पॉइंट सेट हो गया था। 21 वैसे सामने ही था, अभी आराम से जाना है। और इधर से भी तो एक रास्ता जा रहा है ना, मैं इधर से जब नहीं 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 जा पाऊंगा, बहुत ज़्यादा गैप है। ठीक है लेट्स गो। भाई मैं उल्टा आ गया क्या? मैं पीछे आ गया ऐसा लग रहा है। अभी भाई मैं उल्टा क्यों आ रहा हूँ? अरे नहीं, मैं वही समझ नहीं आया यार, जगह थोड़ी जानी पहचानी सी लग रही है। ओके ठीक है ये है सीधा, अब मेरे को पहले यहाँ जंप मारनी है, यहाँ फिर यहाँ यहाँ के बाद वहाँ पहुँच भी जाएगा ये। लेट्स गो पहुँच गए 21। ठीक है इसके बाद हमें ऊपर जाना है यहाँ से, इसको फुल स्पीड में करने की कोशिश करता हूँ गाइज। अभी 22 पहुँच चुके हैं भाई, पता नहीं कितना ऊपर अभी मैं जाने वाला हूँ। ओके अभी फिलहाल ये थोड़ा बहुत पहले से तो हार्ड हो गया है, बट अभी उतना हार्ड नहीं हुआ, इम्पॉसिबल वाली सिचुएशन अभी तक नहीं आई है, वो पता नहीं कब आएगी। और मेरे को ऐसा लग रहा है कि आ गई। यहाँ कहाँ रास्ता है आगे जाने का? अच्छा नीचे ट्री है, पर ये वाला तो मैं पार कर चुका हूँ। ओ भाई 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 भाई, उस पानी में मेरे को कूदना है, मेरा चेक पॉइंट सेट है ना। ठीक है अब मेरे को समझ आया, उस पानी में मेरे को कूदना है। प्लीज एक ही बार में हो जाता यार, इतना सा रहेगा बस इतना सा। एक और ट्राई, पीछे से भागता हुआ आऊंगा और फिर जम। इस बार हो गया, लास्ट टाइम भी हो ही गया था, थोड़ा सा रह गया। 24 सेट हो गया। ठीक है लेट्स गो। ये हाँ ऐसा रास्ता होना चाहिए एकदम सिंपल सा, एकदम बस चलते जाओ पार करते जाओ। आयरन वायरन आ गया भाई ऊपर, अभी मेरे को इतना कुछ करना पड़ेगा क्या भाई? वो तो आसमान में पता नहीं क्या क्या लगा हुआ है भाई, लीव्स लगी हुई है सिर्फ। ओ भाई फंस गए। ओह ये मैंने कैसे करा? ये तो काफी तगड़ा था भाई, पूरा घूम के आ गया मैं उस साइड से। ठीक है कि यार ये काफी ज्यादा इरिटेट करने वाली सिचुएशन आ गई है, बहुत ज्यादा इरिटेट करने वाली सिचुएशन आ गई यार, एकदम परेशान करते रहेगी। अब ये देखना एक एक ब्लॉक के चक्कर में पूरा पूरा घूम के आना, बस मेरे को वहां तक पहुंचना है, वैसे अपना चेक पॉइंट सेट हो जाएगा। इस बार मैं कर दूंगा। ओ भाई लेट्स गो, ये लैडर्स ना होती तो ये हो ही नहीं पाता। इसके ऊपर ये क्यों अच्छा ये इसलिए लगा रखे हैं डंडे क्योंकि हम लोग उसके बिना दो ब्लॉक थोड़ी जंप मार लेंगे। ओके कर दिया ये भी। वो फेक ब्लॉक्स तो नहीं है ना यहाँ, पता चला नीचे चले जाए। ओके कर भाई, ये एक ही बार में कर दिया मैंने, स्पीड रन हो रहा है भाई ये तो फुल। ओ नहीं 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 स्पीड रन बोलते ही मरा मैं भाई, अच्छा खासा चल रहा था। बेहतरी, ये जब धीरे करना पड़ेगा, धीरे करना पड़ेगा, ज़्यादा तेजी हो गई है अभी, जंप ही नहीं दबाया। गीक गेमर कैसे हो ब्रो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। हेलो नीरज भाई, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम ब्रदर। यार मेरे को तो समझ नहीं आ रहा ये कब एंड होगा क्योंकि ये कुछ ज्यादा बड़ा है भाई। अबे तेरी ये गोल्ड वाले, एक जो चीज इतनी ज्यादा स्पीड रन वाले तरीके से होगी मतलब बिना ब्रेक मारे, वो चीज में भाई सब गिर ही जा रहा हूं मैं। बट कोई नहीं दोबारा से, क्या पता वो तुक्का, हाँ वो तुक्का था मेरे हिसाब से। ओ भाई ये मैं अच्छा वहां तक पहुंच सकता हूँ, वैसे पता नहीं पहुंच सकता हूँ या नहीं। ये जगह से मैं पहले गया था बे, ना उधर से हो रहा है ना इधर से हो रहा है, लास्ट ट्राई लास्ट ट्राई। ठीक है सही है हो गया हो गया। अबे है मैं उल्टा आ रहा हूँ भाई, वही मैं कहूँ गोल्ड वाले के बाद तो चेक पॉइंट लगा था एक अपना, मैं उल्टा क्यों चला गया? चलो कोई नहीं, मैं ध्यान ही नहीं दिया। गोल्ड वाले के बाद अपने चेक पॉइंट लगा था, मेरे को कहाँ जाना था? हाँ मेरे को ये ब्लू वाले पे जाना है ना, खाली पीली इतनी टेंशन, तीन चार बार में बेमतलब ही मर गया। अपना ये है लैपिस वाला, लैपिस पार, डायमंड आ गया, डायमंड को भी एक ही बार में निपटाएंगे हम लोग, सिंपल लग रहा है। अबे खाना भी नहीं फेंक सकते ना इसमें, खाना उठा सकते हैं ना फेंक सकते हैं, खाने की वैसे जरूरत पड़ी नहीं रही भाई, मर मर की हेल्थ फुल हो जा रही है अपनी, पर कोशिश अब नहीं मरेंगे। ओके ओके ये जा रहा है ना भाई फुल स्पीड में, यहाँ पर काफ़ी सारी, इसके अंदर अगर मैं फंसा ना तो मेरे हिसाब से मैं नीचे ही जाऊँगा क्योंकि स्वॉर्ड अपने पास है नहीं और इस पे पैर फिसलता है, मैं भूल गया था गाइस ये एक ऐसी चीज़ है ना इस पे बहुत गंदा पैर फिसलता है।
मतलब जंप कम मारूंगा और होगी कब, और फिर मैं उल्टा आ गया, कोई नहीं। ठीक है ये देखो, इस पे जैसे मैं खड़े होंगे ना, अपने आप फिसल के मैं आगे जा रहा हूँ, तो मेरे को काफ़ी आराम। भाई ये तो काफ़ी अलग सीन है यार, नीचे एक आगे का रास्ता मेरे को नज़र आया, लेकिन सीधा नीचे एक जगह मेरे को दिखी, मैं उल्टा आ गया। हाँ वो नीचे का, अगर मैं सीधा वहीं जंप मार दूँ तो, अबे वहीं से तो अपना गेम स्टार्ट हुआ है, वो तो शुरू हो जाएगा वापस से, ध्यान ही नहीं दिया भाई, वहीं से अपना गेम। अब आया थोड़ा डिफिकल्ट चीज़ इतनी देर बाद। गीक गेमर भाई कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। माइनक्राफ्ट वीडियो ब्रो आने वाला, जल्दी आने वाला, टेंशन मत करो। अभी फिलहाल पहले माइनक्राफ्ट का ये पार्कोर पार करें। ओ ओ ओ ओ ओ, ये धीरे धीरे मेरे को नीचे ले जा रहा है भाई, ये खींच रहा है अपनी तरफ, मैं जाऊँगा, वो तोड़ भी तो नहीं सकता, इससे बढ़िया भाई मार ही दो भाई, इसमें अटका के रखेगा क्या अभी भाई, मारो यार, नीचे फेंक दे, नीचे फेंक दे, हाँ फेंक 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 फेंक, अबे ना नीचे फेंक रहा है ना ऊपर जाने दे रहा है, मेरे को एक बार नीचे मरना है वैसे ही, मेरे को अटका लिया भाई इसने, तो इससे कैसे बचूंगा मैं। ओके गया, लेट्स गो गाइस, इस बार पार करना है, ठीक है सामने की तरफ। अच्छा उल्टा होता है ना स्टार्ट, इसलिए भाई वो कैसे पार करूंगा मैं। अच्छा नहीं रास्ता है तो सीधा आना है, पर वहां तक वैसे पहुंचने वाला हूं मैं वहां तक। भाई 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 इसमें यार जंप का सीन ही एकदम अलग है। अबे इतनी बड़ी जंप मार दी इस बारी यार, आइस पे ना कभी ट्राई नहीं करी है जंप, या तो जंप हो ही नहीं रही है, पर हो रही है तो बहुत बड़ी जंप हो रही है। एक मेरे को ना टाइम पता करना पड़ेगा मेरे को जंप मारनी कब है। ठीक है भाई भाई भाई, ओ गाइस फाइनली पहुंच गए। और हाँ इस बार दोबारा से दो रास्ते हैं ना, मैं यहाँ से देख सकता हूँ क्या, क्योंकि इनमें से किसी ना किसी एक रास्ते में ट्रैप व्रैप हो सकता है, तो यहाँ पर मैं पहले ना ऊपर चेक करना चाह रहा हूँ, दिख जाता। अबे बंद कर लिया, ठीक है वैसे ये रास्ता ठीक है, मैं इसमें से निकल सकता हूँ, अपना लक अच्छा था। बाकी जो रास्ते हैं वो देखो बंद थे गाइस, सिर्फ यही रास्ता सही था, वो रास्ते में लावा था। ठीक है चलो दोबारा से रास्ते आ चुके हैं, मुझे चेक करना है दोबारा से। इधर से मेरे को आवाज़ आ रही है जलने की, ऊपर से देख सकते हैं क्या, नहीं है इधर तो कुछ नहीं दिखता भी तो नहीं है यार यहाँ से। ओके ये खुला हुआ है, ठीक है चलो चलो चलो। अबे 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 लावा में जाऊंगा मैं, उतरी भाई इसमें टक गया गंदे वाला, धीरे धीरे निकल जाऊंगा। ओके बच गया, वहां कैसे पूछूंगा लेकिन मैं, ये अटका लेगा मेरे को तो। कुछ है क्या नीचे, नहीं, कोशिश करते हैं। ओके पहुंच गए भाई भाई भाई, लावा है एक एक ब्लॉक के गैप पे। फाइनली गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं 33 पे, पता नहीं ऐसे कितने चेक पॉइंट होंगे, मेरे को लग रहा है 100 चेक पॉइंट होंगे टोटल। 33 पे पहुंच चुके हैं, बहुत गलत लेवल सीन है, नीचे पानी है, अपनी हेल्थ नहीं जाएगी मैं बोला था, और चली भी गई पता नहीं कैसे, शायद से मैं हल्का सा साइड में था, बट कोई नहीं अभी हम लोग बहुत ज़्यादा डेंजरस जगह पर आ चुके हैं। और नीचे फिर से पानी है ना, नीचे ही जाना होगा वैसे, कहीं मैं किसी ट्रैप फ्रैप में ना फंस जाऊँ। इधर लावा है उस साइड पानी होगा भाई, बहुत गलत बना रखा है ये देखो, अगर कोई जल्दबाजी में आया ना इधर कूद जाएगा गलती से। इसमें स्पीड रन करेंगे थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करके ना, तब मजा आएगा। अभी फिलहाल सब कुछ एकदम बढ़िया ही चल रहा है, और हम लोग काफ़ी ज़्यादा आगे आ चुके हैं 34 नंबर चेक पॉइंट पे, और यही है वो जगह जिसे मैं दूर से देख कर बोल रहा था कि इसको हम लोग कैसे पार करेंगे, मैंने कर दी 35। बहुत सिंपल थी, बस आग लगी हुई थी ना इसलिए दूर से देख के थोड़ा डर लग रहा था, और अभी तक तो भाई यही सब अभी तक सिर्फ लावा था, अभी आग अलग आ गई है जो कि भाई कुछ ज़्यादा ही दिक्कत पहुँचा सकती है। ठीक है वैसे अपने पास बस एक बार चेक पॉइंट सेट हो जाए ना तो उतनी टेंशन रहती नहीं है। ओके जो कि हो गया, ठीक है अभी हम लोग आ चुके हैं गाइस 36 पर, इतनी जल्दी हमने पार कर दिया इस बार तो, वहीं पर अटके थे। और ये ना गाइस ये सोल सैंड होती है ना, सोल सैंड या फिर सोल सोइल होती है जिसपे, हाँ सोल सोइल है सैंड नहीं है, सोल सोइल पे ना अपनी स्पीड कम हो जाती है। आइस पर अपनी स्पीड फास्ट हो गई थी, अब इस पर अपनी स्पीड कम हो चुकी है। ओ भाई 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 भाई, भाई, भाई कैसे कैसे, ओ भाई मैं तो लावा के ऊपर खड़ा भी नहीं था, ये कैसे मेरी हेल्थ जा रही है। नहीं नहीं इस बार खड़ा था, लास्ट टाइम नहीं था, पता नहीं लास्ट टाइम थोड़ा सा पैर, एक पैर चला गया होगा, जैसे नाली भी नहीं चला जाता वो। अरे यार मैं टिल्ट साइड में तो जंप करा रहा हूँ, कोई नहीं इस बार ही करेंगे गाइस, इस बार ही पक्का पार करेंगे। मेरे को ना पहले इसके, ओ अच्छा इसके ऊपर आकर हमें जंप नहीं मारनी है। वो बच गया क्या, भुज्जा भुज्जा भुज्जा, पानी नहीं है क्या यहाँ। अरे यार मैं इस बार तो थोड़ी सी जान में जान आ गई थी। अबे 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 पानी,
अबे कभी चेक पॉइंट सेट हो जाता है यार जल्दी से ना गाइस। मेरे को पता है क्या लग रहा है कि जब हम इसके ऊपर भी खड़े हो रहे हैं ना, हेल्थ अपनी तब भी जा रही है। ये देखो वो नहीं गई, पता नहीं क्यों खाली खुली यार मैं। ओ चेक पॉइंट सेट हो जा बस। ओ चेक पॉइंट सेट हो गया, अगर अभी मैं मर भी जाता हूँ ना तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, अपनी गेम यहीं से कंटिन्यू होने वाली है। भाई भाई वैसे भी आँख बुझ जानी चाहिए यार, अब बुझ जा भाई। अरे यार पानी की बाल्टी लाओ यार कोई, मैं इससे बढ़िया मर ही जाते जाके, कोई दिक्कत नहीं, अपनी गेम वहीं से स्टार्ट होने वाली है। ठीक है गाइस, क्योंकि हमने ये जो बटन है ना चेक पॉइंट वाला, इसको दबा दिया था। ठीक है, अब ये मेरे को थोड़ा सा डेंजरस सा लग रहा है भाई, लावा की नदी जा रही है मेरे नीचे। ओ भाई नेदर पोर्टल वाली वाइब्स आ रही है पूरी। ओके 38 वी और ऊपर जाना है। नहीं जहाँ मैं बोलने जा रहा होता ना, अब तो तेज करेंगे वहीं गिर जाता हूँ। हर्ष भाई कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। एंड गाइस आज की स्ट्रीम पर एम करते हैं 2 लाख लाइक के लिए, तो क्या कंप्लीट हो पाएंगे? जो भी स्ट्रीम पर ज्वाइन है गाइस जल्दी से लाइक कर दो, एंड चैनल पर यार जो भी न्यू है सब्सक्राइब जरूर कर देना गाइस। और जाना कहाँ पर है भाई? अच्छा नहीं इतना ऊपर तो जंप नहीं हो पाएगा। अभी थोड़ा सा कुछ सीन हुआ है, यहाँ से हम लोग यहाँ आए फिर उसके बाद हम लोग इस वाले पर भी नहीं। यार इतना ऊंचा तो नहीं कूद सकता है किसी कीमत पे मेरे को। अच्छा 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 ठीक है मेरे को समझ आया, मेरे को अभी इस पे जाना है, फिर उसके बाद मेरे को इस पे जाना है, इस पे जाना है चेक पॉइंट सेट, फिर ऊपर जाना है। ठीक है वही मैं कहूँ यार, एकदम झटके से इतना ऊपर कैसे जाऊँगा मैं। ओ नहीं शिट भाई, ये लावा की नदी में पता नहीं कितनी बार मरूंगा मैं। ठीक है दोबारा से कंटिन्यू करते हैं इस बार थोड़ा सा ना, यहाँ पर मैं स्लो हो जाऊँगा, इधर कुछ सीन गलत है। ठीक है ओके अभी गिरना नहीं है। ओके लो गाइस फाइनली हम लोग आ चुके हैं 40 पे भाई, पता नहीं कितने गाइस। अगर किसी ने वाला मैप खेला है ना पहले तो मेरे को बताओ कि टोटल आखिर कितने चेक पॉइंट है, ताकि मेरे को अंदाजा हो जाए मैंने अपनी गेम को कितना क्लियर कर दिया है, मतलब टोटल कितने इसके अंदर चेक पॉइंट हैं। ओके अगर किसी ने ये सबसे लॉन्गेस्ट मैप खेला हुआ है तो ओके मेरे को यहीं से जाना है ना। हाँ रास्ता तो एक ही नज़र आ रहा है, एक बार पहले मैं चेक कर लेता हूँ भाई कुछ ट्रैप व्रैप ना हो। ठीक है यही रास्ता है। अबे नहीं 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 मेरे को कुछ नहीं करना था, सीधा एक जंप मारनी थी। हाँ यहाँ से हमें निकलना है बाहर, जंप जंप शिफ्ट दबा के जंप देनी थी। एक और ट्राई, सीधा आगे वाले पे मारूंगा। अरे भाई भाई दोनों के बीच में चला गया मैं, कोई नहीं एक और ट्राई खतरनाक वाला। यार इस पे रुकेंगे देन इस पे ओके लेट्स गो भाई, को पता था इस बार मैं जाने वाला हूँ। 3 ब्लॉक्स का गैप आ गया था भाई गलत वाला। तो गाइस अगर इस बार ही पार हो गया तो आपने लाइक का बटन दबा देना है, ठीक है तुम्हारा भाई अब तो लाइक करवाऊंगा भाई, अब मैं पार करूंगा। नहीं हुआ तो नहीं करना ठीक है। ओ भाई भाई अब कोई नहीं करेगा। यार पता नहीं क्या हो गया शिफ्ट ही नहीं दबाया भाई मैंने। कोई नहीं एक ट्राई और गाइस, एक ट्राई और। ओ भाई ये इसमें एक ब्लॉक में कैसे गिर जा रहा हूँ मैं। एक मिनट पहले फूड अपने हाई साथ में रखेंगे, वजन बढ़ रहा है गाइस इसलिए हो रहा है वो। ओए इधर कुछ गलत है भाई, इधर कोई पीछे से पकड़ रहा है ऐसा लग रहा है। ठीक है अबे भाई हर बार ही इधर ही आकर दिक्कत हो रही है यार, अगर हम ऊपर से उस माइनकार्ट पे कूद जाएंगे और जल्दी। वैसे हाँ ऐसा हो सकता है अगर जैसे कोई नीचे माइनकार्ट पड़ी है और अगर हम उसके ऊपर गिरते हैं और गिरने से पहले जल्दी से उस पर राइट क्लिक करके बैठ गए तो मेरे हिसाब से बंदा मरेगा नहीं, ऐसा हो सकता है। वैसे ऐसा ही होगा, मेरे को ना नेदर के जो वॉल है ना इससे चिपक के नहीं चलना है, मैं जब भी इससे चिपक के चल रहा हूँ ना मैं तभी नीचे जा रहा हूँ। देखो अभी एकदम परफेक्ट था। ओ भाई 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 यहाँ तक तो मैं आ गया हूँ कि बाद यही रास्ता है। अरे कुछ ज़्यादा बड़ा भाई, कोई नहीं कर देंगे इसको भी, नहीं हो पाएगा यार ये, कोई नहीं अभी आया बहुत ज़्यादा इम्पॉसिबल सा ब्लॉक, मतलब एकदम बढ़िया जंप होगी तो ही हम उसको पार कर सकते हैं। ओले भैया कोई नहीं एक और ट्राई, एक जंप शिफ्ट दबा के जंप, फिर शिफ्ट दबा के सिंपल। ऊपर ये कैसे होगा भाई, इस बार तो एकदम परफेक्ट जंप थी यार, इस बार पूरी परफेक्ट जंप थी। रास्ता यही है ना कि मैं गलत जा रहा हूँ भाई, यहाँ और कोई ब्लॉक है क्या आसपास? भाई ये तो बहुत ज़्यादा गलत सीन हो गया भाई, एक वो जो वाला ब्लॉक है ना भाई वो कैसे पार होगा मेरे को समझ नहीं आ रहा अभी, क्योंकि उसके बीच में बहुत ज़्यादा डिस्टेंस है यार। ये वाले में हो जाएगा अगर मैं कॉर्नर से करूँ ना। अरे
कोई ट्रिक व्रिक लगेगी क्या गाइस? एक बारी चैट में बताओ भाई, 400 है टोटल। ओ भाई भाई भाई, एक बंदा लिख रहा है 225 है। 2000 तो नहीं होंगे यार, 2000 वैसे हो भी सकता है, कुछ पता नहीं है। एंड फ्री फायर थैंक यू सो मच फॉर द सुपर चैट ब्रो, मैं आपका बहुत बेस्ट फैन हूँ। अरे ब्रो लव यू टू भाई, पैसिफिक गेमर शाउट आउट टू यू। ओ भाई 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 भाई, गाइस ये मेरे को बताओ यार, ट्रिक लगेगी या फिर कि सही में जंप मार के ही जाना है? कितने ब्लॉक हैं इसमें समझ भी तो नहीं आ रहे। 1 2 3 4 चार ही तो ब्लॉक हैं, चार ब्लॉक तो हो जाने चाहिए यार इजीली। बे यार इतना सा हर बार ही रह जा रहा है, कोई और रास्ता है मेरे को लग रहा है भाई, ऊपर से तो नहीं है? नहीं ऊपर से तो कोई रास्ता है नहीं, वैसे नीचे से ही जाना है। पूरी कोशिश कर ली भैया इसमें तो, कोई नहीं हार नहीं मानेंगे, इसको करके ही रहूँगा मैं। ठीक है चेक पॉइंट मिल जाता ना यार एक पास में ही, वैसे चेक पॉइंट बढ़िया जगह है, जब पार करूँगा तो ही मेरे को अगला चेक पॉइंट मिलने वाला है। ये तो मैं एक ही बार में कर ले रहा हूँ यहाँ तक, पर जो वो वाला ब्लॉक है ना यहीं पर आकर मैं अटक जा रहा हूँ। दीवार से चिपक के जाऊँ क्या? नहीं हो भाई ये गलत है यार। आप पहले पबजी लाइव स्ट्रीम करते थे तब आपके पास राउटर कौन सा था? ब्रो मेरा एक नॉर्मल हैथवे का राउटर था, उतना ज़्यादा वैसा राउटर नहीं था, सिंपल राउटर था वो बहुत। यार ये कैसे होगा भाई? गाइस बताओ यार चैट में कुछ कि ट्रिक लगेगी या फिर क्या होगा? 200 है ना, यानी कि अपना जो गेम है वो 40 अभी भाई, अभी बहुत ज़्यादा बचा हुआ, अभी 160 चेक पॉइंट है, और गेम भाई पहले ईजी था इसलिए हम लोग इतनी ज़्यादा आसानी से 40 तक आ गए, पर अभी एक चेक पॉइंट तक आगे जाने में इतनी ज़्यादा दिक्कत हो रही है। बट मुझे कोई ये नहीं समझ आ रहा, देखो यहाँ पर तीन ब्लॉक है ना, ये टोटल गैप तो सेम नहीं यार, गैप उसमें ज़्यादा है। एक और ट्रैक बनता है, बल्ले मैं इतनी ज़्यादा आगे गया कि जंप ही नहीं दबा, मैं वही सोच रहा हूँ एकदम आगे जाके जंप मारूंगा ना तो होगा ये, तो आज करके ही रहेंगे भाई, कुछ भी हो जाए यही करते रहेंगे, अब पार करना है इसको अब। ओबे भाई ये हो ही नहीं सकता भाई, ये हो ही नहीं सकता, इतना मैं 100% श्योर हूँ, ये इससे ज़्यादा ऊंची जंप नहीं मारी जा सकती। एक मिनट हम लोग एक न्यू वर्ल्ड बना के टेस्ट करेंगे कि मैक्स कितनी ऊंची जंप मारी जा सकती है। ठीक है बस मेरे को टेस्ट करने के लिए मैंने एक न्यू वर्ल्ड जनरेट कर रहा हूँ, ये टेस्ट करना है कि मैक्स कितनी ऊंची जंप मारी जा सकती है, क्योंकि उसमें चार ब्लॉक का गैप है और भाई चार ब्लॉक वो जंप ले ही नहीं रहा है, इतना सा हर बारी रह जा रहा है। 1 2 3 2 कुछ अलग अलग, बस दो, वैसे दो बहुत है। 1 1 2 3 4 चार ब्लॉक का गैप है ना, ठीक है तो वो इतना गैप है गाइस वहाँ पर, मैं इतनी ऊंची जंप मार ही नहीं पाऊंगा, देखो हर बारी मैं यहीं रुक रहा हूँ यार, और अपने पास ऐसा कोई ब्लॉक भी तो नहीं है, ये तो इम्पॉसिबल है भाई, तुम कुछ भी कर लो। ठीक है मान लो मैं इतना पीछे भी आ जाता हूँ, नहीं भाई ये हो ही नहीं पाएगा, ये पॉसिबल नहीं है। गाइस मैक्स कितने ब्लॉक जंप मारता भाई? यार मैं खाली पीली वहां ट्राई कर रहा हूँ यार, हो ही नहीं पाएगा। 1 2 3 4 ब्लॉक, इतना गैप है उसके बीच में, मैं उसे टच होके गिर जा रहा हूँ हर बारी। अब यहीं पर अगर तीन ब्लॉक हो ना तो इजीली हो रहा है वो, ये देखो क्या करेगा इस, एक और बारी चेक करते हैं। ठीक है मेरे को पता है क्या लग रहा है, यहाँ कोई और रास्ता है यार, मैं बेमतलब इधर आके ना कंफ्यूज हो रहा हूँ, इधर एक ब्लॉक लगा हुआ है ना, कोई और रास्ता है क्या पता नहीं, देखने में लग तो नहीं रहा यार, रास्ता तो यार देखो यही है। नहीं नहीं कोई भी रास्ता नहीं है भाई, हमें निकलना तो यहीं से है, बट अब कैसे निकलना है वो नहीं समझ आ रहा। गाइस जिन्होंने खेला है मेरे को एक बार ही ना चैट में बताओ ये पॉसिबल है या फिर नहीं है, पहले तभी मैं मैक्स, यार देखो कुछ बंदे लिख रहे हैं चार ब्लॉक मार सकते हैं जंप, जिसने गाइस ये वाला मैप खेला है या फिर इतना कभी जंप मारा है तो मेरे को बताओ पॉसिबल है या फिर नहीं है, फिर हम लोग आगे ट्राई करते हैं, क्योंकि यार मेरे हिसाब से वो चार ब्लॉक जंप, उसमें तीन ब्लॉक है चार ब्लॉक है, मेरे को ना पहले ये कन्फर्म करना है यार। एक तो ना इसमें शेप भी नहीं नज़र आ रही ना, इसमें वो वाला मोड ऑफ हो रखा है। 1 2 3 4 हाँ यार चार ही होगा ये, एक यार समझ ही नहीं आ रहा इतने ज़्यादा ब्रिक्स हैं भाई, ये बहुत मुश्किल सा है ऊपर से वो, हाँ है लेवल तो शायद बराबर ही है,
यहां पर हमें पहुंचना है। कैसे पहुंचेंगे भाई, क्या पता फुल स्पीड में अगर भागते हुए आए तो चार ब्लॉक की जंप लगती हो, ऐसा हो सकता है। हमें फुल स्पीड में आना पड़ेगा। ठीक है, अब फुल स्पीड में जाएंगे। अबे तेरी, यहां पर आके तो ब्रेक मारनी पड़ेगी ना। ठीक है, ओ भाई फुल स्पीड में आना था गाइस, फुल स्पीड में आना था। हो गया। ठीक है, वही मैं कंफ्यूज हो रहा था भाई, वहां रुकना नहीं है, वहां दो ब्लॉक्स इसीलिए लगे हैं ताकि हम लोग ना एक बढ़िया सा पिकअप ले पाए। चलो ठीक है, हो गया गाइस, फुल स्पीड में जाना था बस भाई साहब। इससे सिंपल तो कुछ था ही नहीं यार, इतना टाइम हमने इसमें बर्बाद कर दिया गाइस। ओपी इन द चैट दोबारा से 41 भाई, 41 चेक पॉइंट पर हम लोग पहुंच चुके हैं भाई। कुछ भी नहीं करना था, फुल स्पीड में आना था, लेकिन अभी बहुत कुछ करना है भाई। ये कुछ ज्यादा खतरनाक सा लग रहा है। ओहो भाई, इसमें फुल स्पीड में ना जाना पड़े। अरे यार जंप नहीं मारी भाई। हो गया भाई, खतरनाक था यार, उसमें काफी टाइम वेस्ट हुआ पर पार कर दिया हमने। फुल स्पीड में जाना था और बाकी कुछ भी नहीं था। और अभी कहाँ जाना था, मैं कंफ्यूज हो गया। एक सेकेंड, लो अच्छा इसके ऊपर ही तो जाना था। ठीक है यहाँ इसके बाद हमें आगे जाना है यार। कोई नहीं, कोई ट्राई भाई। ये इरिटेट वाला, ये मेरे को यार ये फैंस बड़े खतरनाक लग रहे हैं यार भाई। ये बहुत गिराने वाले गाइस, मेरे को बहुत ज्यादा गिराने वाले हैं। बाकी यार लाइक तो बनता है भाई इस बात पे। चार ब्लॉक वैसे मैं, मेरे को तो लग रहा है ना स्पीड से आएंगे तो पांच ब्लॉक की भी जंप लग सकती है। अरे भाई, एक वाटर बकेट अगर इसमें मिल गई ना तो ये पूरा पार्क और मैप ऐसे ही खत्म हो जाएगा। पता है वाटर बकेट से हम लोग कुछ भी कर सकते हैं भाई, कुछ भी। अरे भाई इसके ऊपर ना भाई रुकने का ही टाइम नहीं मिल रहा है। एक फाइनल ट्राई करते हैं, इस पार करना है। चल खड़े यहाँ जंप, कुछ ज़्यादा लंबी जंप मार दी भाई। पबजी में आप 38-40 किल्स कैसे कर ले ब्रो, दो साल तक लगातार खेली भी तो है दबा के थोड़ा। जैसे अब मेन क्या होता है ना, हमारा डिवाइस डिपेंड करता है, हमारा इंटरनेट डिपेंड करता है सबसे पहले, उसके बाद आपकी प्रैक्टिस आपकी स्किल्स डिपेंड करती है। ओके इसको एक और ट्राई। अबे यार मैं उसमें कैसे भिड़ जा रहा हूँ मैं बार बार यार। कोई नहीं, मैं शायद ना ऊपर जंप मार रहा हूँ मैं किसी चीज़। इसके ऊपर खड़े होके नहीं जा सकते? ओ नहीं भाई, बहुत गलत है यार ये उससे भी ज़्यादा खतरनाक मेरे को लग रहा है। जाऊँगा कहाँ से मैं भाई, गिर के दिमाग खराब हो गया भाई। एक और ट्राई गाइस, लास्ट ट्राई। भाई रोना आ रहा है भाई, रोना आ रहा है अब तो भाई। अभी तो आगे चल के पता नहीं क्या क्या होने वाला है। हमने मजे में इतनी जल्दी पार कर दिया था शुरू में। ओ ओ ओ ओ ओ फाइनली ठीक है। अबे जंप भाई, इसमें भागना नहीं है, इसमें डायरेक्ट जंप देनी है। अब इसमें वाला सीन हुआ ना स्पीड वाला, तो यार फिर तो बहुत ज़्यादा ही नेक्स्ट लेवल हो जाएगा। इतना सा एरिया उसके ऊपर हमें खड़े होना है, कैसे होगा ये? एक और टेक गाइस, इस बारी तो भाई मचानी, बहुत ज्यादा गिर चुके हैं। ठीक है भाई, दिमाग खराब हो गया भाई इसके अंदर तो, गलत लेवल है भाई। भाई साहब गाइस ये 41 पे है ना हम लोग, 41 पे इतनी दिक्कत आ रही है। मैं तो सोच रहा हूँ जब आगे जाएंगे तो और क्या क्या होने वाला है। वो देखो कांच वाँच वाले वो सीन को तो देख के अब डर लगने लग गया मेरे को। पहले लग रहा था सब आसान होगा, बट इस बार ही करेंगे, बहुत हो गया, इस बार ही पार करना है ये। ऐसे मैंने पहले कैसे करा था यार ये? मैं यूं मार रहा हूँ, यूं जंप मार रहा हूँ। ठीक है अच्छा यूं मारते हैं ना, समझ आएगा। ठीक है थोड़ा साइड से मैं व्यू साइड करना है, पर यार उससे इतनी स्पीड भी कम होती है। भाई लॉन्ग टाइम गेमिंग, थैंक यू सो मच फॉर। फैंस पे क्राउच करके जंप मार। ओके ठीक है ब्रो, बिल्कुल सही कहा आपने। ओके मैंने वैसे ना पहले यही ट्राई करा था यार, क्राउच करके जंप मैंने मारा था, नहीं हो रहा यार। क्राउच करके ना लंबी जंप नहीं लग रही, या तो मेरे को थोड़ा सा ना डिस्टेंस मेंटेन करना पड़ेगा उसके और अपने बीच। जैसे मान लो मैं यहाँ आ गया, यहाँ से जंप मारता हूँ,
ना ना यार, क्राउच करके बहुत छोटी जंप लग रही है। जंप करके ना मेरे को तुरंत क्राउच करना है, ये सही है। मैं अपने आप ही फैंस से शायद अटैच सा हो जाऊंगा। भाई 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 भाई, कुछ अलग दिमाग लगाना पड़ेगा इसके अंदर। भाई साहब इतना ज्यादा गिरा रहे हैं भाई, भाई धड़ाई धड़ गिरे जा रहे हैं भाई। इरिटेशन हो रही है भाई अब मेरे को बहुत ज्यादा। इस बारी क्राउच करना था तो मैंने क्राउच करा नहीं। ये नेदर राइट ब्लॉक ना यार, ठीक है यार, जंप करने का ही टाइम नहीं मिल रहा यार, इतनी सी देर में ही हो जा रहा है सब। जंप लग रही है तो इतनी ज्यादा बड़ी जंप लग जा रही है कि बहुत आगे चले जा रहा हूं मैं। लावा में जलेंगे यार, एक फेंस के चक्कर में ना भाई। आगे उसके बाद तो रास्ता मेरे को थोड़ा इजी लग रहा है, बट ये फेंस को भी पार करना ना, मैं इसको ना कुछ ज्यादा ही डिफिकल्ट अपने दिमाग में मैंने सोच लिया पहले कि ये मुश्किल है, बट अभी मैं इसे सोच लेता हूँ ये इजी है, फिर देखते हैं होता या नहीं होता। ठीक है भाई साहब, एक ही चीज बार बार ही हुई जा रही है भाई, दिमाग खराब हो रहा है। वो टीपीपी में करूँ क्या? नहीं, टीपीपी में तो और नहीं होगा। ठीक है, पहले पूरा साइड आना है। आगे करते ही जंप नहीं जा रही यार, ये कैसे होगा? वो क्या है भाई, वहां कुछ बना हुआ था ना, पता नहीं, शायद क्लाउड की वजह से दिख नहीं रहा, अगली बार देखेंगे। यहाँ चलता हूँ मैं, थोड़ा सा साइड करके जंप मारना है, इतना स्पेस है ना मेरे पास। ठीक है ओके, तो धीरे धीरे जाना है। इस बारी गाइस थोड़ा सा आगे पहुँचेंगे, पहले मेरे को ना एकदम आराम से स्लो स्लो साइड होना है, कर्सर यहाँ रखना है, जंप मारनी है। यार ये साइड में क्यों भिड़ जा रहा है भाई, हल्का सा टूट फेंको, ये किसी काम का नहीं है। भाई बहुत गलत सीन हो रहा है। मनप्रीत भाई कैसे हो, वेलकम टू द लाइव, प्लीज भाई शाउट आउट। आयान ओपी शाउट आउट टू यू ब्रो। स्वाति गेमर भाई सुपर चैट रीड करो प्लीज, रियली सॉरी स्वाति नहीं, सॉरी स्वाय गेमर, रियली सॉरी ब्रो। एके गेमिंग कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम, हेलो टेक्निकल गेमिंग ब्रो। भाई अभी अभी हो रहा है भैया दिमाग खराब। क्या लगता है गाइस आपको, ये पार हो पाएगा या नहीं हो पाएगा? भाई फैंस ऐसी चीज है ना, हल्का सा भी उसके साइड वाइड में भिड़ जाओ ना, वो सीधा नीचे ही फेंकता है। वैसे मतलब हर ब्लॉक ही ऐसा होता है फेंस में ना यार, तो एकदम कॉर्नर से जंप मारनी पड़ रही है, क्योंकि वरना ना फिर साइड से मारते तो ये ब्लॉक टक्कर मार के साइड कर देता है। ओ भाई भाई भाई, ये पार हो गया ना भाई, मजा आ जाएगा, सही बता रहा हूँ। नहीं हो रहा तो बहुत दिमाग खराब हो रहा है, बट हो जाएगा तो मजा आएगा। भाई भाई भाई, ये तो उससे काफी ज्यादा डेंजरस है। अगर मैं इस फैंस को अपने दिमाग में एक ब्लॉक सोच लूँ तो बढ़िया रहेगा, पर लेकिन साइड में तो फिर भी गिराएगा ही ना यार, तो बेस सिर्फ इतना सा है, इसके ऊपर खड़े होना है मेरे को। अरे यार ये क्या ही है भाई, नेदर राइट से आज खुंदक चढ़ रहे हैं मेरे को। धवन भाई कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम, हेलो नेक्स्ट लेवल गेमर्स, शाउट आउट टू यू ब्रो। गाइस मेरी आवाज एकदम सही आ रही है ना मेरे को, एक सेकंड थोड़ी सी मैं बढ़ा देता हूँ। ठीक है, गाना वाना चलाने का मन कर रहा है मेरा बैकग्राउंड में, कि ये इसने कर दिया, ये दिमाग खराब। एक ही चीज में भिड़ रहा हूँ वापस नीचे, भिड़ रहा हूँ वापस नीचे, लेकिन इसे करके ही छोड़ूंगा आज मैं, कुछ भी हो जाए, 100 ट्राई लग जाए, पर इसे करके ही जाएंगे भाई। अभी तो मेरा मन कर रहा है एक बार शुरू से लगा दूं यार, ये बहुत ज्यादा गलत बनाया है यार। ये चीज नहीं होनी चाहिए थी, ब्लॉक ब्लॉक में मजा आ रहा था। ओके यार अच्छा, एक चीज़ है मेरे को दोबारा से ट्राई कर आनी पड़ेगी, रुक जाओ। एक नहीं नहीं, एक छोटी सी चीज़ मेरे को यहाँ पे ट्राई करनी है, वो ये है कि फैंस यहाँ पर होगा भी तो नहीं, उसके लिए मेरे को फैंस यार विलेज ढूंढना पड़ जाएगा, वो छोटी सी चीज़ को ट्राई करने के लिए पूरा का पूरा। छोड़ो अभी, फिर उसको ट्राई नहीं कर पाएंगे, मेरे को फैंस चाहिए होंगे, फैंस अभी मैं क्राफ्ट नहीं करूँगा। तो मैं बस ये एक काम करता हूँ, ये टेस्ट कर लेता हूँ कि जब हम एक नॉर्मल जंप करते हैं तो वो कितनी ऊंची जाती है। कि जैसे मैं यहाँ खड़ा हूँ,
ठीक है, नॉर्मल जंप में अपना एक ब्लॉक का डिफरेंट है, वहीं मैं शिफ्ट दबा के बिना कीज को छेड़े जंप मारूं तो ठीक है भाई साहब, सीधा एक ब्लॉक का बीच में डिफरेंस है। ठीक है, तुम लोग दो ब्लॉक आगे आएंगे इससे, वहीं मैं अगर रन अप करके मारूं तो फिर एक ब्लॉक और। ठीक है, उतना ही है, मतलब अगर हमें को अंदाजा लगाना है ब्लॉक में डिफरेंट कितना है। ओ सॉरी, ओके लेट्स गो गाइस, इस बारी करना है भाई पार। ठीक है, एक तो ना यार ये जो कॉर्नर है ना ये थोड़ा दिक्कत दे रहा है हर बारी, पहले यहाँ जंप मारनी है, मेरे को एक ही ब्लॉक आगे जाना है तो नॉर्मल एक जंप मारनी है, अब दो ब्लॉक आगे जाना है तो शिफ्ट दबा के जंप मारनी है। ओ भाई ऐसे ही होगा, इस बार ये मैं कंट्रोल नहीं दबा पाया वरना ये पार हो जाता। ठीक है, यहाँ थोड़ी सी बस दिक्कत आती है स्टार्टिंग में, पहले एक नॉर्मल जंप मारनी है, थोड़ा सा आगे से मारनी थी। ठीक है, अरे नहीं यार ये फिर से भिड़ गया मैं उसमें ही, एक और ट्राई। ठीक है, क्या कर रहा हूँ यार मैं इस बारी, मेरे को लेकिन लग रहा है अगर वहां तक पहुंचे ना तो मैं पार कर दूंगा इस बारी। फिर शिफ्ट दबा दी मैंने, शिफ्ट दबा के ना सीधा दो जंप आगे भागता है, बहुत ज्यादा ऊंची जंप मार देता है, नॉर्मल जंप। अरे यार ये फेंस वाला सीन गाइस काफी ज्यादा मेरे को तो मुश्किल लगा, मैं फर्स्ट टाइम पार्कोर खेल रहा हूँ या तो इसलिए है या फिर ये एक्चुअली में, वैसे नहीं आ रही है एक्चुअली में है थोड़ा बहुत मुश्किल। निहाल भाई शाउट आउट टू यू एंड थैंक यू सो मच फॉर 1000 रुपीज सुपर चैट गाइस, कैन यू हैव हैशटैग निहाल ओपी इन द चैट। ओके, अब मेरे को पहले मारनी है सिंपल जंप। ठीक है, अब मेरे को मारनी है शिफ्ट वाली जंप। ओके, अभी यहां पर एक ब्लॉक का गैप है, नहीं आ रही, यहां दो ब्लॉक का गैप है, नॉर्मल जंप मारूंगा तो मैं नीचे जाऊंगा, शिफ्ट वाली जंप मार के पीछे करता हूं। अब यहां पर गाइस कितने ब्लॉक का गैप है, एक दो ब्लॉक का है ना, तो शिफ्ट जंप मार के मेरे को पीछे करना है। पीछे नहीं करा यार, कंट्रोल दबा दिया। हाँ ठीक है, लेकिन अभी मेरे को पूरा कंसेप्ट समझ आ चुका है, वो उस चीज से मैं क्लियर हो गया था। ठीक है, सिंपल जंप मारनी है यहां पर विदाउट शिफ्ट, अब मारनी है जंप विद शिफ्ट, अब मारनी है विदाउट शिफ्ट भी यहां पर हो जाएगी क्योंकि ब्लॉक नीचे है, बट हम लोग विद शिफ्ट, नहीं यार यहां विदाउट ही मारनी थी, शिट कोई नहीं, पहले एक वैसे फिर वैसे फिर वैसे। ठीक है अभी समझ आ रहा है। अरे यार ये वाला सबसे ज्यादा लेकिन दिक्कत देता है भाई, बार बार ही गिर जाता हूं मैं इसमें। इसमें तो शिफ्ट देना ही पड़ेगा भाई, पीछे होकर ना शिफ्ट मारो एकदम, जितना पीछे जा सकते जाओ, फिर शिफ्ट जंप, नहीं भाई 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 ये सब सबसे ज्यादा दिक्कत मेरे को पहले फेंस में ही आ रही है, उसके बाद तो उतनी नहीं आ रही। पहले इसी को मैं क्लियर करता हूँ, इसे मैं कैसे हर बारी कर सकता हूँ, और ये सभी चीज़ों से ना गाइस हमें स्पीड रन की थोड़ी प्रैक्टिस होगी। ठीक है, सिंपल है, हमें ना यहाँ पर आकर एकदम बढ़िया सा एंगल लेके जंप मारनी है। अरे थोड़ा सा आगे करना था यार, क्योंकि वहां दो ब्लॉक का गैप है, एक का नहीं है, एक का होता तो मेरे को एरो की नहीं दबानी थी यार। ये पूरा मूड खराब कर दे रहा है, ये एक कॉर्नर है ना, ये इसकी वजह से बहुत बारी में मर गया हूं, इसी की वजह से पीछे जाता हूं तो हाँ साइड बिट जाता हूं। एम मेरा टारगेट उसी पे रखूं क्या, ऐसा करता हूं टारगेट मैं इसके ऊपर रखता हूं, अब यहां जंप मारता हूं। यार ये भिड़ ही रहा है भाई, हर बार ही भिड़ रहा है, पूरा साइड जाके एक ट्राई करते हैं, एकदम परफेक्ट पता चल जाए ना कि हाँ ठीक है। अरे भैया एकदम ही कॉर्नर में था मैं तो, लेट्स गो भाई, इतना ज्यादा हो गया इस वाले में तो, फैंस वाले में सीन। ठीक है भाई, बहुत ज्यादा ही मतलब यहां पर मेरे को डिफिकल्ट सा लग रहा है, कंट्रोल दबाना था, आगे जाके पीछे कर दूं क्या, ऐसे कर सकते हैं हम लोग, पहले यहां करो आगे जंप मार के पीछे, नहीं हर बार यार अलग अलग तरीके से मैं यहाँ पर जा रहा हूँ तो मेरे को एक फिक्स पता ही नहीं चल रहा कि मैं यहाँ पर किस तरीके से जा सकता हूँ, कभी मैं लॉन्ग जंप मार के पहुँचता हूँ, कभी मैं शॉर्ट जंप में ही पहुँच जाता हूँ, कितनी बार तो मैं पहुँच ही नहीं रहा हूँ उसी तरीके से, एकदम एग्जैक्ट तरीका क्या होगा वो नहीं समझ आ रहा है यहाँ आने का। भाई भाई ये बहुत ज़्यादा अलग चीज़ है भाई, ये फैंस वाला सीन ना।
थोड़ा सा और आगे से मेरे को सेम ऐसे जंप मारनी है, ठीक है। अब मेरे को पहले ये चीज़ मेरे को क्लियर करनी है, पहले पूरा एकदम जितना उधर सकता है जाना है, थोड़ा सा आगे जाके सेम जंप मारनी है, ठीक है। अब मेरे को ये चीज़ याद रखनी है ताकि मैं यहाँ से बार बार गिरूँ ना। अब इसके अंदर को सिंपल जंप, फिर लॉन्ग जंप, फिर सिंपल जंप। ओ तेरी ये भाई ई दब गया यार, शिट यार ये ई क्यों दब गया। कोई नहीं, लेकिन अभी मेरे को इतना क्लियर हो चुका है, पहले को इधर पहुँचना है, पूरा जितना बाहर जा सकते हैं बाहर, बस शॉर्ट जंप, बस ये चीज़ अब क्लियर हो गई है भाई। अब मैं यहाँ से बार बार नहीं गिरूंगा जहाँ अपना सारा टाइम वेस्ट हो रहा था। नॉर्मल जंप, शिफ्ट जंप, फिर नॉर्मल जंप, अब यहाँ पर शिफ्ट जंप पीछे, फिर पूरी शिफ्ट जंप, ओ ओ ओ, फिर अब दोबारा से शिफ्ट जंप एंड लेट्स गो गाइस, हम लोग पहुँचने वाले हैं, बस मेरे को यहाँ से अब गिरना नहीं है। ओ भाई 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 मेरे भाई, मेरे को लग रहा था मैं गया। ओके गाइस लेट्स गो, फाइनली इतनी जितनी देर में हम लोग यहाँ तक पहुँचे ना उतनी ज़्यादा देर बाद 42 पे पहुँचे हैं। बट यार चैट में ओपी बनता है, दोबारा से जल्दी से गाइस एक बार, और अगर अभी मैं यहाँ कूद गया ना तो मेरा चेक पॉइंट इधर सेट हो जाएगा। ओ भाई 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 भाई, ओके मेरे को यहाँ से कहाँ जाना है लेकिन, अच्छा ठीक है ऊपर जाना है शायद, ऊपर जाना है ना लग तो रहा है देखने से, आगे बढ़ के देखते हैं। भाई साहब जितनी भी चीज़ें इस बंदे ने बनाई है ना सारी यूज़ में डाल दी भाई। अरे नहीं यार ये तो नहीं हो पाएगा, ओ गए लावा में। इसके बाद कहाँ जाना है बस ये देखना है अपने पार्कोर। ब्रो ये हमें नॉर्मल मिल जाते हैं नित्यम ब्रो, ये जो पार्कोर वर्ल्ड होते हैं ना हमें नॉर्मली मिल जाता है, आप गूगल पे ढूंढ सकते हो आपको मिल जाएंगे। बट अभी फ़िलहाल यार ये इसका कुछ यूज़ है क्या, क्या ये पता नहीं ये बनते कैसे, मैंने मेरे को इतना तो पता है क्राफ्ट होते हैं पर कैसे होते हैं ये नहीं पता। अच्छा अब मेरे को समझ आया, मेरे को ना यहाँ से आगे जाना है, पूरा घूम के आके इसके ऊपर जाना है। ओके तो अब पता नहीं मैं यहाँ तक कैसे पहुँचूंगा, वो फुल स्पीड में आना पड़ेगा ना, ठीक है। अबे तेरी ठीक है, अभी गाइस देखो इतना तो क्लियर हो चुका है मेरे को कैसे यहाँ पर पहुँचना है, अब मेरे को बस भागना है फुल स्पीड में। अरे हेलो शानू वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम भाई, आप पहले खेलते थे तब आपके पास कौन सा कंप्यूटर था? ब्रो जिस पीसी में मैं खेलता था वो तो काफ़ी बेकार था, बट फिर जब मैंने उसके बाद मैंने आईपैड लिया, बट उस टाइम पर सीन कुछ ऐसा हुआ था कि आईपैड प्लेयर्स अलाउड नहीं थे टूर्नामेंट में, तो फिर मैं मोबाइल पे स्विच हो गया था। तो जो मेरा आईपैड था वो 6th gen था, एंड जब मैं मोबाइल पे स्विच हुआ तो वो आईफोन XR था। अरे यार चलो कोई नहीं दोबारा से इस बारी करना है। नियाल भाई थैंक यू सो मच अगेन फॉर 6000 rupees सुपर चैट भाई, भाई नियाल ओपन द चैट अगेन गाइस, नियाल भाई फुल फॉर्म में आ गए भाई। एक मिनट यार पहले मैं पार करूं। अरे यार भाई हर बारी एक ही जगह अड़ जा रहा हूँ मैं भाई, कोई गलत चेक पॉइंट ना दब जाए वरना वो वाला जो फेंस वाला सीन था ना वो मेरे को पूरा दोबारा पार करना पड़ जाएगा, जो कि मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता हूँ भाई। ओ भाई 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 इसीलिए थोड़ा सोच समझ के यार, ये मैं सही जा रहा हूँ ना वैसे, रास्ता यही लग रहा है मेरे को, जा तो मैं सही रहा हूँ, जा मैं सही रहा हूँ, जा मैं सही रहा हूँ, इतना मेरे को पता है यार। ये सब भी तो करना पड़ेगा अभी, ये मैंने आइस वाला ये मेरे को लग रहा है, हाँ ये गोल्ड वाला तो गाइस मैंने कर लिया ना, ये सारा मैंने कर लिया है भाई। मतलब अभी ना जो जो चीज़ें मेरे को यहाँ पर नज़र आ रही है ना ये सारी मैं पार कर चुका हूँ, यहाँ मैं नहीं पहुँचा हूँ, ये रह रही है अभी बाकी वो पीछे। अबे नहीं भाई पीछे का भी सारा रह रहा है, अभी कुछ भी नहीं करा, आगे की तरफ मैं देख रहा हूँ तो लग रहा है हाँ भाई सारा पार कर दिया हमने यहाँ जितना भी नज़र आ रहा है। बट अगर पीछे देख, अच्छा ये जो है इसका मैं यूज़ कर सकता हूँ ना ऊपर जाने के लिए, इसको यूज़ करते हैं ना। नहीं यार इसमें हम लोग ऊपर नहीं जा सकते, कैसे होगा कैसे होगा इसमें, क्योंकि ना ये सीधा नीचे ढकेल लिया मेरे को। शिट यार इधर से अगर हम लोग ऐसे आ जाएं, पहुँचा दिए पहुँचा, लेकिन यार जाने कोई फ़ायदा तो है नहीं उस तरफ। नहीं नहीं यार ये कुछ अलग रास्ता है इसका, देखना पड़ेगा जो कि मेरे को। तो अगर हम लोग मान लो यहाँ जंप मारते हैं, मैं कहाँ से आया हूँ, नहीं नहीं ये तो मैंने पार कर दिया है ना, मेरे को वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं, मेरे को बस यहाँ जाना है, इसके ऊपर पहुँचना है, इसके ऊपर पहुँचने के लिए मुझे पूरा ही घूम के ही आना पड़ेगा यार। ओके कुछ इस टाइप से करना था भाई, पता नहीं कैसे हुआ, तुक्का था गाइस ये पूरा तुक्का था, मैंने बस ऐसे कुछ भी अंधाधुंध ट्राई करा और ये देखो गाइस 43 चेक पॉइंट पर हम लोग पहुँच चुके हैं। करना यही था वही है ना, मतलब ब्रेक नहीं मारनी इसमें, तो अभी मैं नीचे नहीं कूदूंगा,
मेरे को इस साइड कूद जाता हूँ, क्योंकि अगर गलत चेक पॉइंट सेट हो गया ना तो फिर हमें दोबारा करना पड़ जाएगा सब कुछ, इसलिए मैं नीचे नहीं कूदने वाला। बट जो भी है, पार हमने कर दिया है। अरे यार दोबारा से नीचे जाना पड़ेगा। पता नहीं यार, यशदीप भाई कैसे, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम भाई। आपने मेरे 3 सुपर चैट मिस कर दिया, रियली सॉरी यार, सॉरी गेमर, रियली सॉरी यार। एंड कृष्णा तोमर वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम ब्रो। ठीक है पीछे से आते हैं थोड़ा। अरे भाई भाई इसी तरीके से आना, इसी तरीके से आना, पूरा स्पीड में आना है तभी हम लोग इसको पार कर पाएंगे। और हाँ गाइस, जिसने स्ट्रीम को लाइक नहीं कराया यार जल्दी से लाइक कर दो, 2 लाख लाइक का एम है। और जो भी चैनल पर नहीं चाहो सब्सक्राइब कर देना। और हाँ यार, जिसको नहीं पता 20 को अपना सॉन्ग आने वाला है, याद रखना सुबह 9 बजे के। अरे अब नहीं हो पाएगा, जहां हमने हल्की सी भी ब्रेक ले दी ना उसके बाद समझ लो होना इम्पॉसिबल है। एलवी गेमर्स उज्जवल भाई एक बिग शाउट आउट दे दो, आई एम बिग फैन ऑफ यू। एलवी गेमर्स शाउट आउट टू यू ब्रो। हाय ब्रो, मैं ईएपी का बिग फैन हूँ। अरे ब्रो बढ़िया, ईएपी से मतलब आप तो नहीं था, लव यू टू भाई। अरे यार आना तो यहीं से है वैसे यार, और कोई क्योंकि रास्ता है नहीं ना, वो जो वेब है ना उसके अंदर तो मेरे को अड़ना नहीं है, क्योंकि मेरे को लग नहीं रहा वो किसी काम की है। ओ भाई अभी गलत चेक पॉइंट सेट हो जाता यार, पूरा शुरू से करना पड़ जाता हमें। वो हुआ तो नहीं ना? हाँ ठीक है, नहीं हुआ भाई। गलत मैं गिर गया ना इधर उधर, कि गलत चेक पॉइंट सेट हो जाएगा उसके बाद वो मुझे दोबारा से पार करना पड़ेगा भाई। ये चीज़ नहीं होनी चाहिए थी यार, मेरे को लग रहा है ऐसा हो सकता है, क्योंकि चेक पॉइंट तो चेक पॉइंट है, अब कोई भी सिलेक्ट हो पता नहीं, क्योंकि माइनक्राफ्ट का भैया अलग सीन रहता है यार। ये कैसे होगा भाई, आगे रास्ता है क्या अलग से? यार ये ज्यादा, ओ भाई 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 उल्टी सीधी जगह मैं क्यों गिर रहा हूँ भाई, चेक पॉइंट गलत सेट हो जाएगा। प्रिंस भाई कैसे, वेलकम टू लाइव स्ट्रीम। हेलो अमन दागर भाई, लव यू टू ब्रो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। अरे भैया ये तो मेरे को बहुत तेज आना पड़ेगा पीछे से भाग कर। एक काम करता हूँ, जितना पीछे हो सकता है मैं पहले जाता हूँ, उसके बाद। अरे यार ये वाला नहीं हो पा रहा यार, लावा में कूद जाते हैं, इसमें सीन अलग है। पता नहीं कितनी, अब मेरे को ना दोबारा से जाना पड़ेगा अपने सर्वाइवल में और चेक कर कराना पड़ेगा मैक्स कितनी हाइट हम लोग जंप मार सकते हैं। ओके हो गया, अबे भाई हो गया था यार। तो एकदम रुक के जंप मारनी है, पूरा होल्ड कर गए, ठीक है तुरंत जंप नहीं मारनी उस ब्लॉक पे चढ़ते ही, थोड़ा पीछे जाकर होल्ड करना फिर जंप मारनी है। फिर वही गलती, ठीक है इस बार हो जाएगा। और थोड़ा सा ना रुकना बिल्कुल नहीं है, ये ऐसी चीज़ें रुकना नहीं है, भागते जाना है। ओ ओ, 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 ओ। नीचे माइनकार्ट है, मैं चेक करने जा रहा हूँ, अगर कल को मैं माइनकार्ट के ऊपर से गिरूंगा ना उस डायरेक्शन में, टेस्ट करेंगे उसके ऊपर कूदने का फिर तो यार, लेकिन अपना गेम खराब हो जाएगा ना, मरेंगे कैसे फिर। हाँ नींद एक जगह लावा है, वहाँ आके मर जाएंगे। ओबे यार यहां रुकना है, उसके बाद रुकना है, पूरा नहीं भागना, एक ब्लॉक बाद रुकना पड़ेगा, वो इम्पॉसिबल है क्योंकि स्पीड बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और फिर जंप ना छोटी मारने की बजाय लंबी लग जा रही है। यहां रुकना है, ठीक है इसके बाद धीरे फिर धीरे से फिर। ओके गाइस लेट्स गो, फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं 44 पे, दोबारा से ओपी इन द चैट गाइस, खतरनाक यार। रहमत अंसारी शाउट आउट टू यू ब्रो। तो चलो अभी जल्दी से गाइस हम लोग यहां से आगे बढ़ते हैं। भाई अभी तक तो फैंस थे और ये क्या आ चुका है, अब हमें इसके ऊपर जंप मारनी पड़ेगी। भाई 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 भाई, भाई। हल्का सा भी टेढ़ा मेढ़ा हुआ ना सीधा नीचे जाएंगे। अरे भाई ओ बच गए, ओह नीचे कुछ था। भाई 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 ये सही है, मेरे को तो लग रहा था मैं गया, मैंने हाथ ही छोड़ दिया था। फाइनली 45 सही है। अभी तो फिलहाल हम काफ़ी ज़्यादा पार कर चुके हैं, 200 हैं अभी, यानी बहुत ज़्यादा चेक पॉइंट्स रह रहे हैं। और अब मुझे इसके बाद कहाँ जाना है वो मुझे नहीं मालूम। नीचे ही कूदना होगा ना जहाँ तक है, एक बार ही चेक कर लूँ कहीं गलत जगह ना पहुँचो। हाँ ये जगह का हमने पार नहीं करी ना, ये जगह तो मेरे को ऐसा लग रहा है मैंने पार नहीं, भाई ये तो बहुत मुश्किल है ये, देखो यहाँ अभी हम पहुँचे ही नहीं है। चलो पहुँचते हैं जल्दी से नीचे एक ही बार में, लेट्स गो। चेक पॉइंट सेट 46, ठीक है भाई। अगर इसी जगह पर फेंस लगे होते हैं ना तो भाई वो इम्पॉसिबल हो जाता मेरे लिए, तो मतलब इम्पॉसिबल नहीं होता, ट्राई करने पड़ते काफ़ी ज़्यादा। 47 हो गया। बाकी ये क्या है, वो भाई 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 भाई, भाई ये क्या बना रखा है, वो तेरे की
कोई जल्दबाजी में जाना चाहेगा ना भाई गंदा गिरेगा। ओके ठीक है 48। अरे यार ये फिर से फैंस आ गए यार, फैंस ने बड़ा दिमाग खराब कर रखा है, बट कोई नहीं। एक और दो, दो ब्लॉक का गैप है, एक का गैप है, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ ये दो का है ना। नहीं नहीं यार एक का ही था, दो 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 का ही होगा यार, क्योंकि फिर पीछे मैंने करा था इस बारी तो हो जाना चाहिए था वो। दोबारा एक बार ट्राई करते हैं, या फिर मैं यहाँ से जंप मारूंगा ना तो सीधा मैं उस पे जा सकता हूँ सेकंड वाले पे। अरे भाई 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 उस पे अड़ते ही जंप नहीं लग रही है, हमें थोड़ा सोच समझ के करना पड़ेगा वो। अरे अरे उल्टा नहीं, अरे भाई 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 भाई, भाई। स्लो ही जाता हूँ, स्लो जाता हूँ इस बारी, पहले यहाँ आता हूँ देन मिनी जंप। नहीं यार ये एक जंप के लिए, एक ब्लॉक के गैप के लिए हमें विदाउट शिफ्ट जंप मारनी है, दो ब्लॉक के गैप के लिए शिफ्ट जंप मार के पीछे करना है। ठीक है अगर मैं उससे बढ़िया यहां से जंप मार दूं तो मेरे को पीछे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पीछे से भिड़ा हूं ना। ठीक है थोड़ा सा और आगे जाके मारनी है जंप यहां से। ओके हाँ जैसा कि मैंने कहा था, अब इसका सिंपल जंप मारनी है, अब यहां दो ब्लॉक का गैप है तो मेरे को शिफ्ट जंप मार के पीछे करना है। ठीक है अब यहाँ पर भी दो ब्लॉक का ही गैप है तो मेरे को दोबारा से शिफ्ट जंप मार के पीछे। ठीक है यहाँ पर भी दो ब्लॉक का है, भाई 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 भाई, भाई बहुत अलग चीज़ चल रही है। अरे यार क्या कर दिया भाई मैंने, शिफ्ट ही नहीं दबाया। कोई नहीं इस बारी दोबारा से ट्राई करते हैं। अरे शिफ्ट नहीं दबा, ठीक है अभी तक तो फिलहाल बढ़िया जा रहा है। जो इतनी अच्छी कमेंट्री कैसे कर ले, तो और यार एक वीडियो आपकी कमेंट्री बहुत अच्छी लगती है, लव यू टू ब्रो एंड एलवी गेमर्स, थैंक यू सो मच भाई। थोड़ी वो प्रैक्टिस हो गई ब्रो इतने सालों से वीडियो बना रहे हैं इसलिए, बट कोई नहीं ऐसा नहीं है कि कोई इम्पॉसिबल चीज़ है, हम जिस चीज़ को करते हैं फिर हम उस चीज़ में मतलब सभी का है अपना सीन। अभी फिलहाल इस पर फोकस कर लेता हूँ भाई। अरे यार कीबोर्ड को पटकने का टाइम आ चुका है गाइस, अब पहले यहाँ पहुँचना है, शिफ्ट जंप पीछे। अरे भाई कंट्रोल दबा तो था उसके ऊपर, खड़े होके मैं कैसे नीचे आ गया। भाई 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 मैं छूटते गिरने वाला हूँ। अबे भाई ये कैसे हो गया यार, पहली बार में मस्त हुआ था यार, ज़्यादा आगे नहीं जाना, सिर्फ दो ब्लॉक्स आगे जाना है। पेंस जैसे आते हैं ना भाई वैसे दिमाग खराब हो जाता है। फेंसेस ने ना यार, ओके इस बारी भाई एक चेक पॉइंट इधर भी लग जाता कितना बढ़िया रहता। अरे शिफ्ट विदाउट शिफ्ट जंप हो गई, फास्ट स्पीड में कर दूंगा इस वल्ले भाई, ज्यादा तेजी करने के चक्कर में तो एक ब्लॉक नहीं पार हो पाएगा ये बहुत स्लो स्लो करने वाला ही चीज है। गिरे ही जा रहे भाई, ये आते ही जंप का ना ये बात है, जंप का कंसेप्ट मेरे को पूरा समझ आ गया अभी, बट वो लग नहीं पा रही है, दिक्कत बस ये बात की है। ये कॉबल स्टोन क्यों लगा यार, इसका कोई यूज होगा क्या पता नहीं, पीछे नीचे माइनकार्ट वगैरह भी रखी है, पता नहीं उसका क्या यूज होगा, कहीं ऐसा तो नहीं वो ऊपर से नीचे आके गिर गई हो। ओ भाई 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 ये कुछ ज्यादा खतरनाक लेवल पे आ चुके गए हम लोग। अरे स्वाई गेमर्स भाई नहीं करे यार, चार सुपर चैट मिस रैली, सॉरी अगर हो गए ऊपर वाले तो, सर बिग फैन लव यू टू भाई। जानू गेमिंग पहले आप मुझे खिला, आपके पास कौन से कंपनी का कंप्यूटर था। ब्रो कंप्यूटर में कंपनी डिपेंड नहीं करती, आपके स्पेक्स क्या हैं वो डिपेंड करते हैं। तो मेरे पास मेन क्या है, अगर पबजी मोबाइल पीसी में खेलना है तो मेन प्रोसेसर चाहिए होता, जो कि मेरे पे अच्छा नहीं था, मैंने पीसी में वैसे उतना पबजी खेला नहीं है। मेन पीसी में जब मैं खेलता था तो मैं वैसे ही लाइव स्ट्रीम करता था, जो नॉर्मल हम कस्टम रूम्स क्रिएट करके खेलते हैं आपस में वो चीज़ की। अरे यार एक और ट्राई करते हैं गाइस, फैंस को भैया तोड़ दो भैया, ये नहीं हो पाएगा। स्पेस एक बारी पूरा दिमाग में बैठाना है, जंप शिफ्ट जंप शिफ्ट जंप। ठीक है यहाँ पहुँचना है, शिफ्ट जंप पीछे,
शिफ्ट जंप पीछे, ओ भाई पीछे करा तो था, दोबारा से शिफ्ट जंप पीछे, ठीक है अरे यार पिछली बार भी मैं यहीं से नीचे गया था, पता नहीं कोई एक की तो रह गई है, शायद शिफ्ट नहीं दबा इस बारी, इस बारी कर दूंगा थोड़ा सा, एक बारी में ना मेरे को उस पे ब्लॉक पे रुकना है, पहले होल्ड करना है, शिफ्ट जंप पीछे, ठीक है ये गाइस चीट चीट कोड है, शिफ्ट जंप पीछे, शिफ्ट जंप पीछे, यहां खड़े होके शिफ्ट जंप पीछे, और इस बारी नहीं मिस करना यार। ओ गाइस फाइनली यार, ये सिंपल सी ट्रिक थी भाई, इसमें हर बार ये मैं वही करना था, मतलब इतने सारे की एक ही बार में टैप करना है, शिफ्ट भी दबाना है, जंप भी मारना है, स्पेस भी दबाना है, और उसको शिफ्ट दबाते ही पीछे भी करना है और कंट्रोल भी दबाना है, तो इतना प्रोसेस हमें हर एक जंप के बाद करना था तो जाकर ये पार होता, बाकी अच्छा अच्छा यहाँ पर एक ब्लॉक ऊंचा था, ठीक है अभी ये मैं कर, भाई मेरे को लगा कि चेक पॉइंट सेट नहीं हुआ, ये भी कुछ उस टाइप का ही है क्या, नहीं नहीं ये ज़्यादा ऊंचा है यार, उस टाइप का ना हो भाई प्लीज, हाँ भाई ये क्या है, एकदम फुल स्पीड में जाना पड़ेगा इसमें लग रहा है, स्पीड वाला सीन है इसमें, ओ लेकिन ये तो स्पीड में हो ही नहीं पाएगा यार, रुको रुको रुको, कंटिन्यूसली जंप से सिंपल जंप, पहले जाएगी अपनी सिंपल जंप, फिर शिफ्ट, फिर ओके ठीक है, पहले सिंपल जंप फिर उसके बाद हमें स्पीड देनी है, ठीक है फिर शिफ्ट छोड़ना नहीं है, पहले सिंपल जंप, ठीक है ठीक है ठीक है मैं समझ गया, पहले सिंपल जंप, गलत करा मैंने, ऐसे नहीं होगा, पहले मेरे को आना है सिंपल जंप फिर शिफ्ट, अबे भाई मुड़ू कैसे मैं इतनी तेजी स्पीड में, इसमें मुड़ना है भाई पूरा, अच्छा वहां पर मैं होल्ड कर सकता हूँ, नहीं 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 मुड़ने की जरूरत नहीं, वहां पर मेरे को होल्ड करना है, पहले सिंपल जंप फिर शिफ्ट होल्ड, मेरे को पीछे आना है फिर शिफ्ट, फिर शिफ्ट, फिर ओ भाई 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 कोई नहीं, वहां पर चार ब्लॉक थे तीन ब्लॉक थे, अगर तीन ब्लॉक है तो इसका मतलब मैं होल्ड कर सकता हूँ, चार ब्लॉक है तो मेरे को कॉन्टिन्यूसली भागना है, पहले आना है सिंपल जंप शिफ्ट दबाना है होल्ड, अरे यार होल्ड ही नहीं कर पाया, ठीक है दोबारा ट्राई करते हैं, लेट्स गो, हाँ तीन ब्लॉक है गुड, इजीली हो जाएगा, ओके गाइस फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं, कौन सा चेक पॉइंट है भैया, 50 गाइस, हाफ सेंचुरी कंप्लीट हो चुकी है, फटाफट से लाइक कर दो, चैट में एक बारी ओपी लिख दो, अभी यार लाइक्स बहुत कम हुए हैं, तो जो भी न्यू है जल्दी से लाइक कर देना, जो भी चैनल पर नए सब्सक्राइब कर दो यार चैनल को, प्रशांत भाई कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम, थोड़ा सा अपनी उंगलियों को रेस्ट दे देते हैं ताकि अगली बार इतनी बुरी तरह ना गिरे, लव यू ब्रो, शाउट टू दिस सवाई गिव अ शाउट टू यू, अच्छा ब्रो मैं शायद से ना आपके नाम गलत प्रोनाउंसिएशन कर रहा हूं तो उसके लिए रियली सॉरी, वैसे मेरे से यही प्रोनाउंसिएशन होगा बट पता नहीं, अरे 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 यार ये तो फैंस से भी ज्यादा नहीं, ये उससे ठीक है क्योंकि इसमें थोड़ा सा उससे ज्यादा स्पेस है खड़े होने के लिए, बट ये उससे ज्यादा डेंजरस लग रहे हैं देखने में, ठीक है, अरे यार नीचे गिरते ही मैं पूरा एकदम नीचे आ जाऊंगा, ठीक है लेट्स गो, अब नहीं रुकना, के बाद फिर से यूं चढ़ना है, ओके गाइस 51 ओपी, भाई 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 इसके बाद सामने जाना है, हाँ ये तो हो जाएगा इजी है, ठीक है अबे चेक पॉइंट तो दो, चेक पॉइंट नहीं है क्या भाई, ये क्या सीन है, चेक पॉइंट ही नहीं है इधर, मैं गिरा तो एक ब्लॉक लगाया, भाई ये फिर से फैंस आ गए, पर ये अच्छे वाले महंगी क्वालिटी के हैं, अरे कहाँ जाना है भाई, मेरे को रास्ते ही नहीं समझ आ रहे भाई जाना कहाँ है, ऊपर से फेंस भी नहीं लगा, मैं मरूंगा सीधा पीछे जाऊंगा, पता नहीं भाई जाना तो यही है, अब इसके बाद अच्छा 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 ठीक है वो रहा, ओ ओ ओ अब समझ आया, पहले इसके ऊपर जंप फिर इसके ऊपर जंप, अरे यार मर गया मैं, कोई नहीं लास्ट कहाँ थे हम, यहाँ पे
उज्जैन कहाँ था यार? पूरा घूमना पड़ेगा वो। अब मतलब ना चेक पॉइंट पहले हर थोड़ी थोड़ी दूर पे थे ना, बट अब वो सीन नहीं है। अब चेक पॉइंट भी इतनी ज्यादा आसानी से नहीं मिल रहे। ठीक है, ओ बच गया। यहाँ मैंने वैसे गलती करी थी, मेरे को शिफ्ट दबा के आना था इधर। अरे यार, जैसे ही फैंस आते मेरा मरना है स्टार्ट हो जाता है भाई। अरे अरे अरे, ये तो स्पीड रन हो जाता अभी अगर ये पार होता ना शायद से। गाइस वहां पर गेम का एंड है, मेरे को भी एक जगह दिखी थी, वो देखो वो रही सामने की तरफ में, क्योंकि उसके आगे ना कुछ भी बना नहीं हुआ है और वहां पर तो कुछ ज्यादा ही गलत सीन हो रखा है यार। अरे यार स्पेस ही नहीं दबाया। कोई नहीं, इस बारी गाइस पूरा करूंगा बिना रुके। लो भैया रुकने ना, रुकने के चक्कर में कहां ही पहुंच गए। नहीं, इससे बढ़िया आराम से कर लेता हूँ भाई। पांच पांच बारी एक ही चीज हो जा रही है, आराम से करेंगे। अरे यार सही तो मैं गया था, मैंने पीछे क्यों कर दिया? ठीक है भाई, ये काफी ज्यादा दिक्कत वाला सीन हो चुका है। यू आर बेटर बेस्ट गेमर वर्ल्ड, लव यू टू भाई संजना चवन। एक सेकेंड, अभी भाई इसी तरीके से हम लोग ऊपर जाएंगे तब हमें जाकर चेक पॉइंट मिलेगा। भाई मेरे को तो डर लग रहा है यार ऊपर जाने में। ओके हाँ। ये गाइस ये इम्पॉसिबल सिचुएशन आ चुकी है थोड़ी सी, मतलब इसके लिए हमें काफी ट्राई करने पड़ेंगे, मेरे को ऐसा लग रहा है। ओ भाई भाई भाई, अब तुड़ाई होने वाली है। अब जल्दी जल्दी भगाने के चक्कर में ना स्पीड रन हो जाएगा अब तो ये। अबे इतना बढ़िया चल रहा था यार। अरे यार शिफ्ट नहीं दबा। अरे ओ भाई भाई फाइनली अभी, लेकिन दो और हैं ऐसे यार, एक चेक पॉइंट यहाँ होना चाहिए था भाई। ये कुछ ज्यादा हो गया भाई ये। ओ यहाँ तो सिंपल है। अबे वहां बिना जंप के नहीं जा सकते थे? शिट यार, मैं खाली पीली उसे हल्के में ले लिया, पर अभी मैं वहां पहुंच जाऊंगा, मेरे को थोड़ा सा अंदाजा हो चुका है कैसे जाना है। बच गया भाई, मैं नीचे गिरता इस बारी, बटन नहीं दबा था मेरा एक। अरे यार भाई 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 भाई, कंट्रोल दबा दबा के ना मेरी छोटी वाली उंगली दर्द मार गई भाई। गाइस देखते हैं अगर इस बार ही होता है ठीक है, वरना हमें ये एंड करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है, स्ट्रीम एंड करेंगे, स्पीड रन कर लेंगे थोड़ा सस्ता वाला। अरे भैया कहाँ फेंक दिया उठा के। पार्कुर पार्कुर हो रहा है यार इधर तो। ओके गाइस देखो अपने पास ना, मैं गिन लेता हूँ, मेरे पास बस टोटल तीन ट्राई हैं। इन तीन ट्राई में अगर होता तो ठीक है, अभी फिलहाल जो तीन ट्राई है ना वो अब कंटिन्यू होंगे, इसलिए मैंने नीचे कूदा दिया। अब कंटिन्यू करते हैं, फर्स्ट ट्राई ट्राई नंबर वन हुआ तो हुआ, वरना फिर हम कुछ और लगाएंगे, क्योंकि भाई इससे कुछ ज़्यादा ही इरिटेशन सी हो रही है मेरे को, और मैं नहीं चाहता कि मैं अपना माउस पटकूं।
ठीक है, एक खराब, अभी दो ट्राई हो रहा है। ओ वही तो जाता मैं नीचे, क्योंकि इसमें कुछ ज़्यादा ही कंसंट्रेशन करना पड़ रहा है। अभी तक तो एकदम मस्त मस्त चले जा रहा था, सिंपल सिंपल, बट अभी ये लास्ट थर्ड ट्राई है, ये नहीं हुआ तो हम बंद करेंगे। ओल ले भाई, नहीं नहीं इसे नहीं, इसे नहीं गिरेंगे गाइस, इसे नहीं गिरेंगे, थोड़ा सा मेरा ध्यान नहीं था, ये भी नहीं गिरेंगे मतलब कि वहाँ पर जब ऊपर पहुँच जाएंगे उसके बाद गिरेंगे। अबे ये क्या हो गया भाई, हेलो, यही नहीं पार हो रहा है अब तो। ठीक है, ऊपर ही नहीं पहुँच पा रहा भाई। यार इसमें ना चेक पॉइंट का सीन हो रहा है, बस बहुत ज़्यादा ऊपर है भाई इसका चेक पॉइंट, यहाँ पर होना चाहिए था एक चेक पॉइंट, मेरे को लग रहा है यहाँ होगा बट कुछ ज़्यादा लगाना भूल गया यार बंदा यहाँ लेकिन होना चाहिए था भाई एक चेक पॉइंट। भाई पूरा घूम के आना पड़ता है उसके चक्कर में, जो हाथ बैठा होता है ना इधर वो सारा हट जाता है। अभी फिलहाल गाइस क्या करें, और आगे ट्राई करें या फिर इसे बंद करें जल्दी से गाइस। अब गेटिंग ओवर इट, भाई गेटिंग ओवर इट मत लिखो, वो नहीं खेलेंगे अभी, माइंड पूरा इरिटेट हो चुका है। बताओ वन ब्लॉक नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं। बाकी अभी बताओ गाइस मेरे को आगे ट्राई करके इसे पार करना चाहिए या फिर बंद। भाई अभी स्कैम हो गया भाई, स्कैम नहीं गाइस, ये चलता है इतना, अगर माइंड इरिटेट हो जाए चलता है, इतना कोई दिक्कत की बात नहीं है। बाकी आप लोग बताओ, भाई सुपर चैट रीड कर दो। स्वाई गेमर यार मैं कर तो रहा हूँ सुपर चैट रीड अच्छा भाई GTA 5 एंड माइनक्राफ्ट प्ले बेस्ट पीसी कौन सा है? ब्रो पीसी देखो सारे बेस्ट होते हैं, मेन डिपेंड करता है आपका प्रोसेसर और ग्राफिक कार्ड। ट्राई ओके गाइस, हार नहीं माननी आप लोगों ने, अब ट्राई लिख दिया तो ट्राई होगा। लो इस बारी में पार है, बस ये पार है, खत्म। चलो वैसे कुछ लोग लिख रहे हैं कि गेम भी चेंज कर लो पहले एक बारी, अब ना ट्राई करते हैं, कुछ एक टाइम ले लेते हैं, 10 मिनट का टाइम लेते हैं, 10 मिनट ट्राई करते हैं इसको। अरे भैया यार इतनी ज़्यादा नीचे से दोबारा कंटिन्यू हो रही है ना, तो जो ऊपर वाला मेन जो टास्क है ना जिस पर हाथ पूरा बैठ जाता है मेरा, फिर वहाँ से पूरा हाथ उतर जाता है, क्योंकि वहाँ पर भाई वही वाला सीन है पूरा, जितने भी जब भी फैंस आते हैं ना कंट्रोल शिफ्ट एकदम तमीज में दबाना है। एक तो भैया ये कोई नहीं, इसमें एकदम ना साइड से जाना है, कॉर्नर से नहीं जाना। अरे यार इस बारी इतना ज़्यादा ऊपर जाकर मैं नीचे आ गया यार, अगर वहाँ चेक पॉइंट हो ना, देखो अभी मेरा उस चीज़ पर हाथ बैठा हुआ था, अब दोबारा से ऊपर जाना पड़ेगा पूरा ही। कोई नहीं इसको तो पार करूँगा मैं भाई, सही बताओ ना ये थोड़ी गेटिंग ओवर इट से भी ज़्यादा इरिटेट करने लग गई है अब। गेटिंग ओवर इट में तो यार वैसे कुल्हाड़ी चलानी होती थी, पर यहाँ तो कुछ ज़्यादा ही सीन हो रहा है भाई, थी तो भाई वो भी काफ़ी ज़्यादा इरिटेट करने वाली, पर अभी तक इसमें मज़ा आ रहा था, अभी इरिटेशन हो रही है भाई जल्दबाजी के चक्कर में। इजीली थोड़ा इजीली लेते हैं इसको, हर बारी में ये तीन पार करके अटक जाता हूँ, और फिर जल्दबाजी के चक्कर में पूरी जल्दबाजी नहीं करनी यार, उस चक्कर में मैं नीचे आ जा रहा हूँ। उल्ले भैया, पर यार वहाँ चेक पॉइंट होना चाहिए था यार, बस एक इतना सही मैं थोड़ा सा एक्सक्यूज़ दे सकता हूँ, मैं कुछ ना कुछ एक्सक्यूज़ देना पड़ता है भाई। अरे इस बार जंप कैसे नहीं हुआ,
ओके लेट्स गो, बाय बाय श्रियांश, थैंक यू सो मच फॉर $49, अमेजिंग गाइस, कैन वी हैव हैशटैग श्रियांश इन द चैट, आज आज गाइस पार कर ही देंगे इसको, आज ये पार होगा उसके बाद ही हम लोग इसे बंद करेंगे, वरना आज की ये जो स्ट्रीम है वो एंड नहीं होने वाली, ठीक है। थोड़ा सा उधर की तरफ कर्सर मेरे को उसके ऊपर रखना है ना, ठीक है, ये चीज पर तो मेरा इतना हाथ बैठ गया है, मतलब आंख बंद करके भी मैं आ जाऊंगा ऊपर, कभी कभार गिर जा रहा हूं ऐसी बात नहीं, बट फिर भी एक ही चीज बार बार करके ना कंट्रोल, इस बारी भाई मैंने तनी कैसे दबा दिया कंट्रोल, मतलब ऐसी चीज है कंट्रोल नहीं दबा आप सीधा नीचे, जंप भी मार, कंट्रोल छोड़ के शिफ्ट जंप सारे बटन दबाने हैं, उसका तुरंत कंट्रोल दबाना है वहां पर लैंड करते ही। वैसे अच्छा मैप है यार, काफी ज्यादा डिफिकल्ट है, अभी आगे चलकर तो और होएगा, आगे जैसे जैसे चेक पॉइंट्स बढ़ते जाएंगे। अरे यार हर बारी मैं यहीं क्यों टकरा हूं, मेरे को थोड़ा ना वो थोड़ा डिस्टेंस में ज्यादा रख रहा हूं शायद, ठीक है लेट्स गो। अब मेरे को थोड़ा रन अप मारू क्या, हाँ अगर इस बार मैं ऊपर पहुंच गया ना मैं कर दूंगा, बस इसमें दिक्कत ना है फैंस में, मेरी भाई उंगली दर्द होने वाली है एक छोटी वाली, क्योंकि मैं उसे कस कस के उसे कंट्रोल पे टैप कर रहा हूँ। अरे भाई, भाई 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 क्या हो रहा भाई, ये इस बार अच्छा टिक गए थे लेकिन ऊपर इस बार तो ऊपर तो मैं यूं ही आ गया यार ऐसे मजाक हो यार, यहाँ पर सीन खराब हो रहा है, फैंस जैसे आते हैं ना भाई सारा काम खराब हो, वैसे फैंस नहीं है ये तो वॉल है, फैंस अलग होते हैं, मैंने नेदरराइट वाले वो नहीं, नेदरराइट वाला वो फैंस ही था ये, लेकिन वॉल है। इसमें गाइस कौन स्पीड रन कर सकता, पता नहीं कितनी प्रैक्टिस होगी, कर लेंगे भाई, काफी सारे अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं जो कि कर सकते हैं इसमें फुल स्पीड रन, एक बार भी मरे बिना पूरा पार कौन हो सकता है गाइस, मतलब देखो प्रैक्टिस का सीन होता है, अभी जैसे मैं भी इसमें प्रैक्टिस करूं आप लोग भी इसमें प्रैक्टिस करो तो वो हो जाएगा, कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं होता। आई फीलिंग सैड बिकॉज योर सॉन्ग गॉट लीक्ड, क्या करे ब्रो क्या करे, जो भगवान ने चाहा भाई वो हुआ है, और जो भी होता है अच्छे के लिए होता है, बस ये सोच के पॉजिटिव रहो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, भगवान चाहते थे ऐसा हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, जो होता है अच्छे के लिए होता है भाई, कोई दिक्कत की बात नहीं, आप टेंशन मत लो यार, मैं खुद फीलिंग सैड नहीं कर रहा तो आप भी मत करो, हमेशा पॉजिटिव रहो, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि यार थोड़ा बुरा सोचे कोई फ़ायदा नहीं है, स्लिप पॉजिटिव वाइब्स हमेशा रहनी चाहिए, सारे काम पॉजिटिव होते हैं फिर। अबे इसकी ऐसी की तैसी भाई, एक मेरे को पिकेक्स मिल जाए ना पूरा तोड़ दूंगा मैं, एक वाटर बकेट मिल जाए बस सारा पार हो जाएगा, बताए वाटर बकेट भाई कुछ भी हो जाता है भाई कुछ भी। यहां अटकता हूं तो ऊपर नहीं जा पाता, ऊपर अटकता हूं तो ये नहीं पार हो पाता, यही सीन हो रहा है जब से। तानी कितनी देर में यहाँ लगा चुका हूँ अपनी ऑलरेडी, बट कोई नहीं, जो भी है कुछ सीखने को ही मिल रहा है कि किस तरीके से जंप मारनी चाहिए। इस पर टिका हूँ मैं, ओके यार स्पेस बारे में, अच्छा मेरे को ना पहले एक अच्छा सा स्पेस बनाना पड़ेगा, ठीक है गाइस लास्ट टीम ट्राय दोबारा से, उत्तरी अभी मैं नीचे ही चले जाता भाई, कुछ ज्यादा तेज आया हूं इस बारी में ऊपर, ठीक है
अरे यार इस बार कैसे नहीं हुआ, कहाँ अटक गया मैं? अरे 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 बच गया। भाई सबसे ज्यादा मजा मेरे को इसी को करने में आ रहा है, ऐसे गोल गोल घूम के जो ऊपर नहीं चढ़ रहा है भाई वो काफी सही है। भाई कौन सा ग्राफिक कार्ड प्रेस? ब्रो देखो आपका बजट कितने का, आप उस हिसाब से ना देखो आपका बजट होता है। 40,000 का पीसी बनवाना है, 50,000 का बनवाना है। पीसी का सीन ऐसा आप जितना महंगा बनवाओगे इतना कम है, समझ रहे हो? तो इसीलिए पहले आपको वो डिसाइड करना पड़ेगा कितना बनवाना है। और काफ़ी सारे अपने चैनल्स हैं, मतलब अपने यूट्यूब इंडियन यूट्यूबर्स के चैनल हैं जो कि काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन देते हैं, तो मेरे से बेटर इन्फॉर्मेशन आपको वो देंगे। बहुत बढ़िया बढ़िया इंडियन बजट गेमर है, इंडियन गेमर है, और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे लोग हैं जो कि आप चेक कर लो, जो भी आपका बजट है कि हाँ भाई 1 लाख का बजट है या 1.5 लाख का बजट है या 50,000 का बजट है, आपने वही बजट डालना है और सेट करना है कि मेरे को इतने बजट का पीसी बनवाना है, तो सबसे बेस्ट बिल्ड क्या रहेगी। बस आप ऐसा सीधा बजट सेट करो और वहाँ पर यूट्यूब पे सीधा सर्च मारो बेस्ट बिल्ड फॉर बेस्ट पीसी बिल्ड, ऐसी कुछ भी सर्च कर लो, इन जो भी आपका बजट है उतना आप लगा दो, इन 50,000, इन 1 लाख, जो भी हो। क्योंकि यार देखो मेरे को आपका बजट नहीं पता ना। बेस्ट प्रोसेसर अगर देखा जाए तो i9 10th है, अगर आप एडिटिंग पर्पस के लिए ले, मतलब वो तो अगर आप उन सब पर्पस के लिए ले रहे हो एडिटिंग पर्पस के लिए तो अलग प्रोसेसर है, फिर AMD वगैरह का सीन हो जाता है। बट अगर आप गेमिंग के लिए ले रहे हो तो AMD, वरना एडिटिंग के लिए इंटेल, ऐसा सीन रहता है। तो अगर आप उनको देखोगे तो आपको ईजिली पूरा एक्सप्लेन कर देंगे, तो मेरे से बेटर वो आपको वो बता पाएंगे। तो आप उनको एक बार चेकआउट कर लो, अपना जो भी बजट हो वो वहाँ पर सेट करो। ब्रो बिग फैन एक बारी कह दो, कैफिस किंग, कैफिस किंग शाउट आउट टू यू ब्रो। भाई इस बार पार होगा क्या, ये लग रहा है गाइस। ओ भाई भाई भाई, अरे यार ये कैसे भाई, मैं वो चीज, लेकिन यार जंप भी तो नहीं मार पाया मैं वहां पर। अबे भाई यहां तो मैं इस बार दोबारा पहुंच गया लेकिन जंप नहीं लग रही वहां। ओके इस बार मैं दोबारा पहुंच जाऊंगा, कोई बड़ी चीज है ही नहीं है, सिंपल है। ये देखो कुछ भी नहीं था भाई, बस हर बारी हमें खड़े होके जंप मारनी थी। देखो मैं वापस से पहुंच गया, इधर मैं जंप नहीं मार पा रहा यार। कंट्रोल दबा के जंप मारनी है क्या इधर? ओके कंट्रोल दबा के जंप मारनी थी भाई, लेट्स गो। अभी हम लोग पहुंचने वाले गाइस, ओ भाई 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 कर दिया पार। ओ लग रहा है कर दिया भाई, कर दिया शायद से। ओ गाइस फाइनली ओपी इन द चैट भाई, कर दिखाया जैसे तैसे। प्रीतम भाई थैंक यू सो मच फॉर बिकमिंग हमारे 60K यूट्यूब गेमिंग चैनल के लिए। 60K का बजट है ना ब्रो, जैसा कि मैंने बताया आप 60K का वहां पर डालो, उसी में आपका अगर कीबोर्ड वगैरह इंक्लूड है तो फिर उसे आपसे कम कर लो। अगर आप इसी 60K में कीबोर्ड भी लेना चाहते हो, कीबोर्ड माउस हेडफोन ये सब भी ऐड कर रहे हो, तो इसको हटा दो इन सब का, क्योंकि आपको जो पीसी बिल्ड देखोगे उसमें सिर्फ आपका सीपीयू होगा, जिसके अंदर अपना प्रोसेसर ग्राफिक कार्ड रैम एंड जो भी लिक्विड कूलिंग, तो खैर 50 में नहीं आएगी, बट हाँ आपका मेन कैबिनेट वगैरह मिला के वो उस हिसाब से बताएंगे। तो आप 50 का बजट लेकर आप सेट कर लो, बहुत अच्छे अच्छे बिल्ड बता देंगे वो आपको 50 में। अगर आपको गेमिंग पर्पज से चाहिए तो आप लिख दो, क्योंकि वो लोग को इन चीज़ का अच्छा खासा नॉलेज है, तो मेरे से बेटर वो बताएंगे आपको। बाकी अभी मेरे को जाना कहा है, मैं तो अच्छा नीचे ही उतरना है ना। ठीक है गाइस कर दिखाया भाई जैसे तैसे, हालत ख़राब हो गई भले ही बट कर दिखाया। ओके यहाँ पहुँचना है, ये कैसी कैसी जगह आ रही है भाई, मेरे को चेक पॉइंट दिख जाए ना फिर मैं उस हिसाब से भगूँ उस तरफ। चेक पॉइंट नज़र आ ही नहीं रहा, कोई नहीं गाइस अभी फ़िलहाल मैं काफ़ी वो रहा चेक पॉइंट। ठीक है नीचे भी एक चेक पॉइंट है ना। ओ भाई गाइस बंद करनी पड़ेगी, गाइस बंद करनी पड़ेगी गेम, ये देखो ये क्या हो रखा है इधर। एक फेंस यहाँ पार नहीं हो रहा था, और मतलब फेंस नहीं है वॉल है, बट फिर भी बहुत ज़्यादा है। नीचे उतरते हैं धीरे से, ये पंपकिन वाला सीन तो मैंने पार कर दिया था ना, यानी चेक पॉइंट कौन सा ही है 53, और अभी अपना लास्ट 52 था ना। ठीक है तो यहीं मेरे को जंप मारनी है, सीधा वहीं जंप मार देता हूँ मैं। चेक पॉइंट सेट, खेल पार। ठीक है ओके गाइस लेट्स गो, हम लोग 53 तक पहुँच चुके हैं,
और ये मेरे को इसी टाइप का सीन फिर से आ चुका है और अब होने वाली है बहुत ज्यादा दिक्कत। पंकज भाई कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम ब्रदर। एंड यार आज लाइक्स बड़े कमाए यार स्ट्रीम पर, बट कोई दिक्कत की बात नहीं गाइस। बताओ गाइस 2 लाख लाइक कंप्लीट कर सकते हैं हम लोग या फिर नहीं? तो जल्दी से, इसने लाइक नहीं कराया जल्दी से लाइक का बटन दबा दो। मुझे ना एक बैकग्राउंड में म्यूजिक चला देना चाहिए था, फिर इतनी ज्यादा इरिटेशन को होती नहीं, बट कोई नहीं। ये मुश्किल नहीं है यार, फैंस वाला भी मुश्किल नहीं था, शिफ्ट दबा के जब मारनी है हमें। ठीक है ओ भाई हेलो, वो तो कुछ ज्यादा ऊंचा है, अब मैं कर सकता हूं। मेरे को बहुत भाई बहुत सही इसके बारे में पता चल गया कि कैसे इन्हें पार करा जाता है। अब मैं मतलब उतना नहीं गिरूंगा इस पे, अब मैं जैसे पीछे से शुरू से आऊंगा ना तो मैं बिल्कुल गिरने नहीं वाला, क्योंकि मेरे को उस चीज के बारे में पता चल गया कि कैसे किस कितनी जंप मारने के लिए कितना हमें रन अप चाहिए, कितना स्पेस चाहिए या फिर कितना मेरे को टाइम पे जंप मारनी है। अरे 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 एक सेकेंड, पता नहीं यार मेरे लाइक्स अपडेट नहीं। एक बार गाइस देख के बताओ यार कितने लाइक हो गए हैं, क्योंकि मेरे को कब से दिखा रहा है कि ना अपने जो लाइक है वो 120K पे ही अटके हुए हैं। तो 120K लाइक है या फिर कितने लाइक है गाइस एक बार जल्दी से मेरे को चैट में बता दो। पता नहीं पेज शायद ना रिफ्रेश करना पड़ेगा। गिरे ही जा रहा हूं मैं। तनियम गोयल वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम एंड थैंक यू सो मच ब्रदर फॉर बिकमिंग अ मेंबर। अब इसके ऊपर मैं कैसे जाऊंगा, बस मैं इस चीज को लेकर कंफ्यूज हूं। लास्ट टाइम भी मैं यहीं से गिरा था, ये चीज तो मैं एक ही एक बार में पार कर सकता हूं अभी तो फिलहाल, ये थोड़ा जल्दबाजी में 139K। ओके गाइस इसने लाइक नहीं करा जल्दी से लाइक कर दो, अगर आप लिख रहे हो तो 139K ही होंगे। एक बार मैं रिफ्रेश करता हूँ क्योंकि यार मेरे को पता नहीं रियल टाइम दिखा नहीं रहा था अभी। हाँ 140K होने वाले हैं, ठीक है अब सही दिखा रहा है। ओके गाइस जल्दी से लाइक कर दो यार, 140K करा दो एंड 200K देखते हैं हम लोग कर पाते हैं या फिर नहीं। बाकी सॉन्ग की टेंशन मत करो गाइस, सॉन्ग अपना कल आने वाला है 20 जैन सुबह। वैसे 20 जैन हो गई है क्या, कितने बज रहे हैं? हाँ होने वाली है आधे घंटे में। चलो ठीक है बढ़िया है, मजे आएंगे, चिल करेंगे कल सारे। अपना प्लान था गाइस 12 जैन को डालने का, बट हमने कहा कि टीजर डालते हैं आज। ओके यार ये नहीं हो पाएगा यार, वो वहाँ स्पेस ही नहीं है भाई, स्पेस ही नहीं है वहाँ, बिल्कुल स्पेस है ही नहीं भाई, कैसे चढ़ जाएगा वहाँ ये। मान लो मैं यहाँ आया, हर बारी देखो मैं गिरूंगा ही नहीं, मैं लिख के दे रहा हूँ ठीक है, क्योंकि मेरे को ना इतना भी पता चल चुका था, मजाक कर रहा था, लेकिन हाँ यार फिर भी मेरे को पता चल चुका है। देखो जैसे अगर मैं जाके दिखाना चाहूँ ऊपर तो कुछ नहीं करना है, यहाँ आके जंप मारना है, पर यार वो कुछ ज़्यादा ऊंचा है। अरे कंट्रोल छोड़ दिया, मेरी उंगली भाई पूरी लाल हो गई है भाई, मुड़ क्योंकि मैं बहुत तेज उसे प्रेस कर रहा हूँ। जितना मैं अपनी पूरी जिंदगी में नहीं मरा था ना उतना ऐसा आज ये पार्कोर वाले मैच में मर गया हूँ। ओके अब इसके ऊपर मेरे को पहुंचना है जो कि मेरे को पूरा इम्पॉसिबल लग रहा है। कैसे होगा ये, ओके ठीक है कर दूंगा हो गया था इस बारी, लास्ट ट्राई। अरे थोड़ा सा आगे जाना था, भाई ये अभी दिमाग खराब हो रहा है भाई इसमें बहुत ज्यादा। GTA का वीडियो प्लीज ब्रो, GTA का न्यू वीडियो आज ही तो डाला है यार, जाके देखो। एंड विष्णु भाई कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। भाई कुछ ज्यादा हो गया भाई आज, खतरनाक सा सीन। कितने पॉइंट्स हो चुके गाइस अभी अपने, किस कहां पर आए 53। और अभी यार गाइस पक्का 200 है ना जिसने खेली, एक बार मेरे को पक्का बताओ यार चैट में, सही में 200 है भाई? अगर ये 200 है ना तो मजा आ जाएगा यार, क्योंकि इतने यहां तक आने में ना भाई काफी कुछ सीखने को मिल गया भाई कि क्या क्या सीन रहता है, हर एक टाइप के ब्लॉक्स आ रहे हैं, कैसे पानी में जंप करना है वो तो चलो बेसिक्स थे,
जो कि हमें आते थे वो मैं करता गया, बट ये वाला जो सीन था ना भाई ये नहीं आता था, और ये सच्ची में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है और थोड़ा बहुत डिफिकल्ट भी है। मेन क्या है ना, पता चल रहा है भाई जंप का सीन पूरा, कि कैसे हम लोग इन छोटे छोटे फैंस के ऊपर भी पूरी अपनी बॉडी को बैलेंस करा सकते हैं। और बातों बातों में मैंने इसे पार कर दिया 54 भाई, मैं पहुंच पाऊंगा वहां? यार ये बड़ा गलत है भाई, ये गलत है यार, मैं पक्का गिरने वाला हूँ गाइस नीचे। 1 2 3 4 इम्पॉसिबल है वहां पहुंचना। वो पहुंच गया भाई, गाइस फाइनली 54 पर हम लोग पहुंच गए भाई। 400 तो मत लिखो भाई, भाई भाई डराना नहीं है भाई, सच बताओ। समर्थ गेमिंग कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम, हेलो डेड वॉरियर भाई कैसे हो, एंड लाइक कर देना गाइस इसी बात पे, हम लोग इतनी ज्यादा आगे पहुंच गए हैं, फटाफट से लाइक तो बनता है यार। बाकी अभी हमें और कहां आगे जाना है, ओके तो अब ये वाले पे चढ़ना है, ठीक है इसको तो एक ही बार में पार करूंगा। मजाक था। कुछ भी बोल देता हूँ भाई मैं, ठीक है। पहले डेंजरस लग रहे थे बट अभी उतनी ज्यादा दिक्कत नहीं आ रही है, मतलब हो रहे हैं धीरे धीरे। ये मेरे को पता था मैं नहीं पहुंच पाऊंगा, वो थोड़ा सा पीछे से आकर रनअप, हल्का सा रनअप मार के जंप देनी थी भाई। मैं यहां कैसे टिका हुआ था, अरे कैसे, ओ भाई भाई मारो मारो मारो, गाइस यही सब चीज़ें हैं जो कि हमारा स्पीड रन है ना उसको इम्प्रूव करवाएगी, क्योंकि लास्ट में आपको पता है हमने काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा दिया था उसे पूरा कंप्लीट करने में, बट कोई नहीं। अरे भाई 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 इलाइट्रा लाओ, इलाइट्रा एक इलाइट्रा मिल जाए बस। नहीं यार इलाइट्रा भी बिना रॉकेट के काम नहीं करता, काम करता है पर सिर्फ नीचे नीचे जाने के लिए। ओके तो मेरे को यहाँ तक तो मैं पहुँच जा रहा हूँ, देखो यहाँ पहुँच गया, पीछे आना है, रन अप मार के यहाँ पहुँच गया, यहाँ पर भी मैं पहुँच जा रहा हूँ हर बारी। उसके बाद जो ये वाला है ना इस पर रनअप मारना है मेरे को, ये रनअप मारा फिर पीछे होना है, फिर रनअप मारना है, फिर पीछे रुकना है, फिर दोबारा से रनअप मार के ऊपर, और ये हो रहा है धीरे धीरे। अब मेरे को खड़े होके जंप, पहले खड़े फिर जंप, डन यहाँ तक पहुँच गए। अब मेरे को उस पर जाना है ना, ठीक है पीछे होना है, रनअप मार के रुकना है, फिर पीछे होना है, खड़े होना है, रनअप मार के रुकना है। वो भाई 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 अब मेरे को कहाँ जाना है, लेकिन हेलो इस पे जाना है क्या भाई, हेलो ये इतना दूर है। ओके हो गया हो गया हो गया भाई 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 भाई, कहाँ पहुंचे जा रहा हूं मैं धीरे धीरे। ओ भाई साहब पूरा कर दिया था यार मैंने ये ऑलमोस्ट। कोई नहीं कोई नहीं, अगर मैंने अभी पहले कर दिया तो अभी भी हो जाएगा। अरे यार कहाँ अटक गए मैं आके, जाना कहाँ था इसके बाद, यहाँ से मैंने अच्छा चेक पॉइंट सिलेक्ट करा, यार पूरा घूम के हम लोग वापस वहीं आ गए। लो भैया मर भी गए, बट जो भी है मज़ा आ रहा है आपकी अपनी टैग। थैंक यू सो मच ब्रदर फॉर बिकमिंग अ मेंबर, लव यू टू ब्रो। आज तो भाई काफ़ी ज़्यादा 8 मेंबर्स आ गए टोटल, ओपी यार। और हाँ गाइस मेंबर्स के लिए कुछ स्पेशल होने वाला है, अभी मुझे पता है मेंबर्स के लिए सिर्फ डिस्कॉर्ड सर्वर पर ही एक स्पेशल चीज़ है, बट थोड़े दिन में बहुत तगड़ा कुछ स्पेशल आने वाला है, ठीक है तो आप लोग को काफ़ी ज़्यादा खुशी होगी उससे। अभी फ़िलहाल गाइस देखो इसको मैं पार कर देता हूँ जल्दी से, मैं मजाक कर रहा था मेरे को आता है ये। मजाक वैसे ही था दूसरे वाला, कोई नहीं। ठीक है पीछे जाना है, खड़े होना है, आगे जाके जंप। अरे यार कभी हो जाता है इसी तरीके से, कभी नहीं होता। और हिटमैन 3, हाँ गाइस हिटमैन 3 के लिए मैं पूरा रेडी हूँ, पूरा एकदम। जो भी हिटमैन लवर्स हैं वो भी रेडी रहना भाई, अपना फेवरेट गेम आने वाला है, मज़ा आएगा बहुत ज़्यादा।
गंजी टांड भाई, क्या ही क्या ही भाई, क्या ही चीज थी यार एजेंट 47। ओ भाई गाइस, अभी ये बहुत ज्यादा हो गया, बहुत ज्यादा ही हो गया भाई, कुछ ज्यादा कुटाई हो गई है आज की स्ट्रीम। मेरे को लग रहा है गाइस यहीं एंड करनी पड़ेगी या फिर कुछ और गेम लगानी पड़ेगी। अरे रे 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 रे, इसको भी गाइस बंद करते हैं। ओ भाई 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 भाई, थोड़ा सा आराम से बैठेंगे अब चिल करने। ओ भाई उंगली दर्द होगी गाइस, मुझे पता है हम लोग इसे आगे कंटिन्यू करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, गेम अपना ही से सेव रहेगा। नेक्स्ट स्ट्रीम में हम इसे कंटिन्यू करेंगे, कुछ ज़्यादा इरिटेशन नहीं डालनी चाहिए दिमाग पे वरना सर दर्द होने लग जाएगा और फिर कल वीडियो नहीं आ पाएगी। बट हाँ, वैसे कल तो अपना सॉन्ग आने वाला है ना, कल वीडियो थोड़ी आएगी, कल 20 जान है भाई, अपना सॉन्ग आने वाला है, सब लोग रेडी रहना सुबह 9 बजे, मज़ा आ जाएगा। स्पीकर स्पीकर पे बजा देना, ऐसे कोई बात नहीं है, सॉन्ग में गाली वाली नहीं है, आप बजा सकते हो स्पीकर पे, ऐसा सीन नहीं है। और हाँ यार देखो, जैसा आपको सॉन्ग लगेगा ना उसके, और एक चीज़ तो यार मैंने बताई नहीं, आज मैंने GTA की वीडियो में बताई थी कि गाइस उस सॉन्ग पर 1 मिलियन कमेंट्स का मैंने एम करा है। अब ये जो है ना भाई, बहुत ज़्यादा कमेंट्स का एम है, बट देखते हैं कि क्या हम लोग ये गोल जो है कंप्लीट कर पाते हैं या फिर नहीं। ये आपके लिए, मेरे लिए, हम सबके लिए एक चैलेंज है, देखते हैं गाइस। कमेंट हमें करना है उस पे दबा के। पहले मैंने GTA 5 के 100 एपिसोड पर 500 के कमेंट्स का एम करा था और भाई आप लोगों ने वो 2 दिन में ही कंप्लीट कर दिया था, तो मैंने कहा भाई खतरनाक, भाई खतरनाक हो यार आप लोग। देखते हैं गाइस इस बार हम लोग कंप्लीट कर पाते हैं या फिर नहीं। आप लोग को क्या लगता है गाइस, कंप्लीट होंगे? अगर मान लो, अगर ऐसा नहीं कि एक बंदा 5-6 कमेंट करना, नॉर्मल सब जो भी दिख रहा है वो कमेंट कर देना, बस जो भी हो, जैसा भी लगे, अच्छा लगे अच्छा कमेंट करना, कोई उसमें ये रहे कि हाँ भाई आपको यहाँ पर ऐसा स्टाइल करना चाहिए था या फिर ये होना चाहिए था वो होना चाहिए, आप कमेंट कर सकते हो, प्यारा सब कमेंट कर देना बस। एक टेकन 6 प्लीज। अरे टेकन 6 मेरे मोबाइल में पड़ा हुआ है, उसको भी मैं चाहूँ तो खेल भी सकता हूँ, पर फिर मेरे को यार मेरा स्क्रीन शेयर नहीं हो पाएगी क्योंकि एलगाटो मैंने निकाल रखा है, अभी मैंने PC थोड़ा साफ वाफ करा तो मेरे को वायर वायर उसकी जोड़नी पड़ेगी, वरना हम लोग टेकन 6 खेल सकते थे। माइनक्राफ्ट ही तो खेल लेते ब्रो, थक गए भाई, मेरी ये वाली जो उंगली है ना, कंट्रोल दबा दबा के भाई बहुत ज़्यादा थक गया आज, कंट्रोल दबा रहा है इतना ज़्यादा, तो कभी नहीं दबाया भाई कंट्रोल का बटन। नहीं मजाक कर रहा हूँ, पर हाँ लेकिन आज भाई बहुत ज़्यादा, मतलब कि ना ऐसा रहता है गिर ना जाए इस चक्कर में, बहुत ज़्यादा प्रेशर से मैं दबा रहा था उसे, बट चलता है यार। मेन तो मैंने इरिटेशन की वजह से बंद करी है क्योंकि भाई मेरा सर दर्द होने लग जाता थोड़ी देर में, जो कि मैं नहीं चाहता था। ए टू जेड गेमर्स कैसे ब्रो, वेलकम टू लव भाई, कल मेरा बर्थडे है, लव यू ब्रो, बिग फैन। अरे ए टू जेड गेमर्स हैप्पी बर्थडे ब्रो, वैसे कल नहीं ब्रो, अच्छा नहीं, हाँ अभी 12 बजे, सॉरी, हाँ हैप्पी बर्थडे ब्रो एडवांस। श्रीजीत नायर, आई एम सुपर हाइप्ड एज एवरी वन फॉर योर सॉन्ग, बट कुछ चैनल्स ने लीक कर दिया है, प्लीज चेक एज सून एज पॉसिबल। यार देखो लीक हो गया है मुझे मालूम है, बट अब क्या कर सकते हैं, छोड़ो कोई नहीं, आप लोग कल का वेट करो, उसको एंजॉय करना, वो तो सॉन्ग लीक कर रहा है, अपने पास तो वीडियो है ना भाई, शायद भगवान चाहते थे भाई लीक हो जाए, तो वो हो गया, जो होता है भाई अच्छे के लिए होता है। हेलो बोल दो मुझे आदित्य सिंह, हेलो ब्रो कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। हर्ष भाई कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। खतरनाक भाई, इतनी ज़्यादा रात होगी फिर भी इतने सारे लोग देख रहे हैं, बाकी हाँ यार अपना लाइक्स का गोल कंप्लीट नहीं हुआ यार, बट कोई दिक्कत की बात नहीं, अगली बार और लंबी स्ट्रीम करेंगे। और यार फ्री फायर की स्ट्रीम मैं करूँगा, आप लोग की काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही है, फ्री फायर खेलो एक स्ट्रीम मार दो। लास्ट टाइम जो मैंने वीडियो डाला था फ्री फायर का, गाइस कैसा लगा एक बार जल्दी से बताओ। पहले वीडियो पर ना मैंने कुछ अलग थोड़ा सा ट्राई करा था शुरू का, यानी पार्ट थोड़ा बना दिया, ठीक है। हर्ष भाई वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। अच्छा एक सेकंड, सॉरी चैट फ्रीज हो जाता है कभी कभार। स्पीड रन खेलो, स्पीड रन यार, स्पीड रन में टाइम लगेगा भाई, स्पीड रन में ना मेन सीड्स डिपेंड करती है ब्रदर, स्पीड रन हम लोग नेक्स्ट स्ट्रीम में ट्राई करेंगे, बाकी कुछ हट कर आने वाला है जिसके बारे में मैं बिल्कुल कुछ भी रिवील नहीं करना चाहता, वो जब आएगा तभी आपको पता चल जाएगा। कोशिश अपनी पूरी जारी है कि इस वीक या अगले वीक, वो बहुत ज़्यादा नेक्स्ट लेवल चीज़ है जो कि पिछले साल नहीं हुई थी,
25 साल हुई गई और आप लोग का काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट भी था उस चीज़ को लेकर, तो हाँ वो काफ़ी ज़्यादा अलग सा ही कंसेप्ट है, तो मज़ा आने वाला है। अभी मैं उसमें बिल्कुल भी अनाउंस नहीं करूँगा, करेंगे उसकी अनाउंसमेंट करेंगे जल्दी, इस हफ्ते हो जानी चाहिए जहाँ तक लग रहा है मुझे, अगर सब कुछ एकदम प्रॉपरली चलता है एकदम बढ़िया डन रहता तो कर देंगे। शाउट आउट टू अपूर्व, अपूर्व ब्रो शाउट आउट टू यू, नेक्स्ट लेवल गेमर्स ब्रो आई वांट टू टॉक विद यू प्लीज टेल मी अ ऑप्शन। हाँ ब्रो डिस्कॉर्ड पे यार टॉक शो कर, मतलब कि टॉक शो का मैंने बोला था यार वीकली करेंगे, बट इस टाइम ना ये वाले लास्ट जो दो वीक्स थे मेरे लिए थोड़े बहुत बिजी रहे थे, तो बट कोई नहीं अब टॉक शो पर ही मिलेंगे हम लोग, अनाउंसमेंट मिल जाएगी। आप लोग डिस्कॉर्ड ज्वाइन कर लो यार जिसने डिस्कॉर्ड नहीं ज्वाइन करा है, और इंस्टा पर भी मेरे को फॉलो कर लेना। अब बस मैं एक्टिव होने वाला हूँ, मुझे पता है मैं काफ़ी टाइम से इनएक्टिव था, मतलब इनएक्टिव तो नहीं था, मैं पोस्ट वगैरह नहीं डाल रहा था, एक्टिव मैं पूरा था बट मैं कोई पोस्ट वगैरह नहीं डाल रहा था, क्योंकि अंदर से ही वैसे मन नहीं हो रहा था कि यार क्या पोस्ट डालें, तो पोस्ट वोस्ट सब डलेगी, मैं थोड़ा वैसा वाला इनएक्टिव था, स्टोरीज वगैरह तो डलती रहती थी अपनी नॉर्मल। मानस भाई कह रहे हैं माय लिल ब्रो वॉचेस यू ऑल टाइम एंड ही डोंट स्टडी, भाई अब क्या है, सॉरी ब्रो, मतलब मेन क्या है ना, देखो आप लोग को भी थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा कि उसको एक लिमिटेड टाइम के लिए फ़ोन दोगे तो सीधी सी बात है वो नहीं देख पाएगा, अब ऐसा तो कह नहीं सकते ना यार कि तो सॉरी यार मानस भाई मेरी तरफ से, बट लेकिन हाँ आपको भी थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा कि पढ़ाई करने के बाद एक्सेप्ट कर दो कि भाई पढ़ाई कर ले इतनी देर फिर तेरे को फ़ोन मिलेगा, तू गेम खेल या किसी का वीडियो देख या जो भी है। थ्री सुपर चैट मिस पढ़ो गेमिंग बादशाह की, यार मैंने तीन सुपर चैट मिस कर दी भाई, मिस माय सुपर चैट, अरे सॉरी गेमिंग बादशाह एक बार ही, देखते कितनी तो सुपर चैट्स वगैरह होती है वो दिखना फ्रीज हो जाती है। ओए हेलो स्ट्रीम चल रही है क्या, रिकनेक्टिंग क्या हो गई, नेट गया क्या, नहीं स्ट्रीम तो चल रही है, पता नहीं क्या हुआ था। और गाइस हाँ एविलन तनिश भाई बोल रहे हैं एविलन ब्रो एविलन खेलेंगे यार, एविलन का पार्ट उसको मैं एंड करूंगा टेंशन मत करो, उस टाइम तो मेरे को समझ ही नहीं आ रहा भाई हो क्या रहा है, वो गन मैंने बनाई किसी काम की नहीं, वो एग वैग मैं मार रहा हूँ कुछ हो ही नहीं रहा उससे। एविलन टू ब्रो हाँ एविलन पार्ट टू पक्का नेक्स्ट हम करते हैं, एविलन पार्ट टू पे ही वीडियो डालते हैं नेक्स्ट, या फिर कुछ अलग नया गेम ट्राई करते हैं देखते हैं। बाकी अभी हिटमैन टू आने वाला है यार, मैं तो उसके लिए सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इस टाइम। हाउ टू डाउनलोड दिस मैप ब्रो, इस टाइप के मैप्स आप गूगल पर डायरेक्टली सर्च कर सकते हो, डाउनलोड पार्कर मैप, अगर आप मोबाइल प्लेयर हो तो यार मैं नहीं बता सकता, मतलब ऐसा नहीं कि मैं बताऊंगा नहीं, मुझे यार देखो मैंने कभी पता नहीं, मेरे को पता नहीं है मोबाइल का पॉकेट एडिशन या फिर बेडरॉक एडिशन का मेरे को नहीं पता, वैसे उसमें भी ये चीज़ होती होगी, जावा का तो देखो ऐसे होता है बस कुछ नहीं, हमें गूगल काफ़ी सारे अच्छे अच्छे क्रिएटर्स हैं जो कि बना के रखते हैं और हमें बस वो डाउनलोड करने होते हैं, तो मैंने सिंपल गूगल पे ही सर्च मारा था डाउनलोड पार्कोर मैप फॉर माइनक्राफ्ट, बस उसमें वेबसाइट्स आई, बस ध्यान से रहना भाई वायरस बहुत चलता है आजकल, तो थोड़ा बहुत मतलब आप थोड़ा बहुत नॉलेज लो इस चीज़ की, काफ़ी सारे अच्छे अच्छे यूट्यूबर्स इस चीज़ पर वीडियो डालते हैं कि हमें कैसे वायरस से बच के रहना है आजकल, भाई हर वेबसाइट पर वायरस बहुत हो चुके हैं, हम डाउनलोड क्या करने जाते हैं वो फ़ोन में डाउनलोड क्या करवा देते हैं, उस चीज़ से भाई बिल्कुल बच के रहना, ये नहीं कि आप एक मैप डाउनलोड करने के चक्कर में अपने फ़ोन में वायरस डलवा दो और फिर मेरा नाम लगा दो भाई तुम्हारे चक्कर में हुए, ऐसा ही नहीं भाई, आपको खुद ध्यान रखना पड़ेगा। बाकी अगर आपका जावा एडिशन है तो सिंपली मिल जाएगा, कुछ नहीं है, और पॉकेट एडिशन भी मिल जाता होगा कोई दिक्कत नहीं है, मोबाइल प्लेयर्स भी कर सकते हैं, बस उसके आगे लिख देना फोर पॉकेट एडिशन। अनाउंसमेंट ब्लॉग का होगा, कुछ भी हो सकता है भाई अनाउंसमेंट, कुछ अलग है, कुछ भी हो सकता है, एकदम हिंट नहीं दिया जाएगा ब्रो। आदित्य जोशी कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम, हेलो जीनिया कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम ब्रदर। स्काई ब्लॉक मुन्ना भाई स्काई ब्लॉक खेलेंगे यार, स्काई ब्लॉक का मैंने खेला था, मैं बोर हो गया था, मतलब बोर तो नहीं, पहले बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था एकदम मस्त चले जा रहा था स्काई ब्लॉक, और फिर धीरे धीरे थोड़ा बहुत बोर होने लग गए। हर्ष ब्रो थैंक यू सो मच ब्रदर फॉर बिकमिंग अ मेंबर। GP22 गेमिंग प्लीज रेट कर दो, GP22 गेमिंग लाइव हो क्या तुम ब्रो, GP22 गेमिंग नहीं ब्रो लाइव तो नहीं हो यार, लाइव पे रेट करेंगे यार। चलो गाइज अभी फिलहाल
सपोर्ट प्लीज हैशटैग सवाई गेमर। तो चलो गाइस किसी पे कर देगा रेड, देखते हैं कौन कौन लाइव बैठा हुआ है। मतलब ना मैं चाह रहा हूँ रेड उस पे करें जो मतलब जो कंटेंट भी अच्छा दे रहा हो, ताकि उसे एक अच्छा सपोर्ट मिले उसके कंटेंट के लिए। ये नहीं कि ऐसी बस लाइव लगा रखा है, मैं बस ये चाह रहा हूँ, देखते हैं कौन लाइव है। ओके, माइनक्राफ्ट में तो काफ़ी सारे बंदे इस टाइम पर लाइव हो रखे हैं। तुम किसी न्यू यूट्यूबर को देखते हैं जो बेचारा स्टार्ट करा है, जिसके भी कम वॉचिंग आ रही होगी और गेम भी वो कुछ यूनिक खेल रहा हो। ओके, फोर्टनाइट वालों को रेट करेगा यार। किसको कह रहे हैं माइनक्राफ्ट में? काफी सारे बंदे लाइव हैं। पता नहीं यार किसको रेड करनी चाहिए, अभी समझ नहीं आ रहा मेरे को। हाँ, ये मेरे को थोड़ा सा न्यू लग रहा है। भाई रेड क्या होता है ब्रो? रेड वही दूसरे स्ट्रीमर्स को सपोर्ट वगैरह करना। माइनक्राफ्ट शेडर्स लगाकर खेलो ब्रो। यार देखो मेरे को ना नॉर्मली सही लगती है शेडर्स में, शेडर्स भी अच्छे होते हैं, पर मेरे को ना यार देखो नॉर्मल ज़्यादा अच्छी लगती है। नॉर्मल में एक अच्छी सी लुक आती है। बस मैंने ऑप्टिफाइन लगा रखा है, ऑप्टिफाइन से थोड़ा बहुत हमारे को ये सही रहता है, जैसे थंबनेल वगैरह लेने होते हैं ना तो हम सी से जूम कर सकते हैं, तो उससे थंबनेल का एक अच्छा खासा फ्रेम सेट हो जाता है। और दूसरी चीज़ होती है टॉर्च जब अपने हाथ में रहती है तो ना एक जहाँ जहाँ पर जाते हैं ऐसे रियलिस्टिक रियल में ऐसा होता है कि अपने हाथ में जैसे मशाल पकड़ के चलते हैं तो आसपास रोशनी हो जाती है। तो ऑप्टिफाइन में ये सीन रहता है, अगर अपने लेफ्ट हैंड में या फिर किसी भी हैंड में टॉर्च रहेगी तो थोड़ा बहुत ग्लो करेगा। रेड स्टोन तोड़ेंगे तो उसमें से थोड़ी बहुत लाइट निकलेगी, तो ये सब ऑप्टिफाइन करने से आ जाता है। और ग्लासेस वगैरह मतलब छोटे मोटे काफ़ी सारे चेंजेस आते हैं, बट शेडर्स भी अच्छे होते हैं, वो शेडर्स के बिना वाली माइनक्राफ्ट ज़्यादा ठीक लगती है। नेचुरल थीम है ना वो मेरे को ज़्यादा सही लगती है शेडर्स में। वो या पानी वानी की क्वालिटी एकदम रियलिस्टिक हो जाती है, क्लाउड्स अच्छे हो जाते हैं, जितने भी एनिमल्स वगैरह पिकैक्स की क्वालिटी पूरी एकदम चेंज हो जाती है, बट मेरे को जो स्टॉक है ना वही ज़्यादा सही लगती है। पबजी कोरियन खेलो? नहीं नहीं यार, पबजी इंडिया खेलेंगे ना यार, इंडियन है तो पबजी इंडिया खेलेंगे, जब इंडिया में आ जाएगी खेलेंगे। बाकी ऐसा नहीं है कि कोरियन खेलने पे मना ही है, काफ़ी सारे लोग खेलते हैं, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बट हाँ खेलेंगे हम लोग अभी नहीं। बट पबजी कोरियन का मेरा कोई प्लान नहीं है, मैं सोच रहा हूँ जब पबजी इंडिया आ जाएगी तो ही खेलेंगे। इंस्टाग्राम पे लाइव? वाओ, अरे हाँ यार इंस्टाग्राम पे भी लाइव करेंगे ब्रो, उसमें सबके साथ वीडियो कॉल करेंगे। मैंने बोला था ना मैं एक्टिव आने वाला हूँ बस थोड़े दिनों में, तो बस थोड़े दिन और वेट कर लो, फिर इंस्टाग्राम पे लाइव आएंगे, वीडियो कॉलिंग भी करेंगे, सारी बातचीत करेंगे, छोटे मोटे डिस्कशन कंप्लीट करेंगे। जैसे कभी कार मतलब इंस्टा पे फॉलो मार लो यार अब तुम लोग, सीधी सी बात, जल्दी से जाओ गाइस, जिसने फॉलो नहीं करा यार फॉलो कर दो इंस्टा पे। आपके पीछे की विंडो कहाँ गई ब्रो? ये रूम दूसरा है, वो ये रूम नहीं है, ये अभी रूम ना चेंज हो चुका है। मिस्ड माय फिफ्थ सुपर चैट। अरे गेमिंग बादशाह ब्रो, मैं आपकी सुपर चैट कैसे मिस कर देता हूँ? पहले आपने करा फोर सुपर चैट मिस, पढ़ लो फिर थ्री वाली। अरे सॉरी भाई, गेमिंग बादशाह आप अगली सुपर चैट करो, उसमें आपको जो भी मैसेज है बस लिख दो, आगे सुपर चैट मत करो। मैं एक ही, आप इतना ज़्यादा पैसा मत वेस्ट करो भाई, एक ही में लिख दो मैं पढ़ लूँगा। कभी कभार हो जाता है मिस जब गेम पे थोड़ा ध्यान रहता है। किरण गेमर्स वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। आप लोग संयम गोयल भाई को लग रहा था कि ये वही वाला रूम है, बट ब्रो ये रूम ही चेंज हो चुका है, जिसमें सेटअप टूर वाली वीडियो डालती ना ये वाला रूम नहीं है। अभी एक और समझ लो नया रूम रेडी हो रहा है, उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट हाँ वो रूम एकदम नेक्स्ट लेवल होगा। मेन यार रूम से फ़र्क नहीं पड़ता, अपना बस सेटअप अच्छा होना चाहिए और काम में ध्यान होना चाहिए, रूम कैसा भी हो काम हो जाता है। ये नहीं कि भाई जब रूम अच्छा होगा तब पूरा एकदम सब बढ़िया होगा तभी वीडियो बनेगी, ऐसा नहीं है। वीडियो बनाने के लिए बस मन अच्छा होना चाहिए और मन उस चीज़ में होना चाहिए। पीसी कैसा भी हो, गेम अटक के भी चल रहे हो, वीडियो तब भी बना ही देता है बनाने वाला। भाई न्यू गेमर्स के लिए कुछ हेल्पफुल सा एक वीडियो बनाओ ब्रो। हाँ एक मेरा एक छोटा सा ना एक इंटरव्यू आने वाला है जॉ स्टॉक्स पे, तो उसमें से आपको काफ़ी कुछ पता चलेगा कि कैसे कैसे जो न्यू कमर्स हैं
उनको क्या क्या स्टार्टिंग में करना चाहिए और किस किस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, तो इंटरव्यू जो है जल्दी आ जाएगा। और अभी काफ़ी सारे और भी पोर्ट थे वो सारे आपको आने वाले हैं, तो मैं अपनी इंस्टा स्टोरी पे डाल दूंगा, तो आप जाकर चेकआउट कर सकते हो उन्हें। भाई शाउट आउट टू VVD प्लीज़, VVD शाउट आउट टू यू ब्रो एंड लव यू टू भाई। ओके गाइस, तो चलो यार आज के वाले स्ट्रीम यहीं पर एंड करते हैं, क्योंकि मैं भी काफ़ी ज़्यादा थक चुका हूँ, मतलब थका नहीं हूँ, अब खाना वाना खाने जाएंगे। एंड हाँ यार, मेरे को एक चीज़ बताओ यार, मैंने जैसे बोला था कि वॉच डॉग्स लीजन को अगर थोड़े दिन के लिए पॉज पर डाल दिया जाए तो कैसा रहेगा? मतलब ऐसा नहीं है कि मैं नहीं चाहता वो गेम कंटिन्यू करूँ, मेरा मन है बहुत ज़्यादा खेलने का, पर मैंने एक चीज़ नोटिस करी कि यार देखो काफ़ी सारी ऑडियंस ना उसके बीच में और उसके बीच में क्या कहते हैं साइबर पंक में कन्फ्यूज़ हो गई, और अब तो हिटमैन आने वाली है तो मैं हिटमैन बहुत ज़्यादा खेलूँगा, मुझे पता है, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि भाई वॉच डॉग्स लीजन को ना पॉज पर डालना पड़ेगा। मेरे को लग रहा है साइबर पंक भी डालनी पड़ जाएगी, RDR तो ऑलरेडी पॉज पे जा चुकी है, RDR का आ जाता है एक आधा एपिसोड, तो मैं सोच रहा हूँ ना इनको पॉज करेंगे, हिटमैन खेलेंगे भाई दबा के कुछ दिन, फिर उसके बाद ये सारी आएंगी। हिटमैन तो भैया अभी तो बहुत ज़्यादा मन है, बस जल्दी से जल्दी आए। दुबई वाला जो इनका मैप में ट्रेलर आया था ना वो मेरे को काफ़ी सही लगा था, अर्ली एक्सेस मिल जाता तो ज़्यादा बढ़िया रहता, मज़ा आता, पहले ही खेल लेते। नहीं यार, सबको साथ मिलेगी ज़्यादा बढ़िया। द एपिसोड ऑफ GTA वॉज ओपी, थैंक यू ब्रो प्रतीक। गेमिंग ज्ञान कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम ब्रदर। अर्शद रजा वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम ब्रो। गेमिंग किलर कैसे हो, वेलकम टू द लाइव स्ट्रीम। चलेगा, नहीं ऐसा नहीं है कि गाइस एकदम ही पॉज कर देंगे, मैं पता क्या चाह रहा हूँ कि जब जैसे अभी क्या हो रहा है ना कि एक एपिसोड आता है फिर उसके बाद एक वीक तक नहीं आता एपिसोड, फिर अगला एपिसोड आता है फिर एक वीक तक कोई वीडियो नहीं आती उस पर, तो बस मैं वही चाह रहा हूँ कि फिर उससे क्या हो रहा है ना, हमारा स्टोरी मोड गेम्स में क्या होता है कि स्टोरी जब तक समझ आती रहती है, पता चलते रहता है क्या चल रहा है, तो एक देखने में अलग लेवल मज़ा आता है, खेलने में मज़ा आता है। पर अभी क्या है कि बीच में मैं भी जैसे मैंने बताया लास्ट वीक थोड़ा बहुत बिजी था, मैं खुद भूल जाता था यार मैंने लास्ट एपिसोड में क्या करा था, फिर जब मैं देखता था कि ना बंदों के मैं नाम याद आते थे ना, ये बंदा था ये बंदा था, एक तो भाई साइबर पंक में नाम ऐसे सबूरा आरासाका और क्या क्या नाम भी भूल भी गई, हाँ योरिनोबू आरासाका और वो है क्या नाम था उसका, ताकेमुरा या फिर तकेमुरा, मैं तो तकेमुरा बोलता हूँ उसे, अजीब अजीब से भाई उसमें एकदम नाम है, सारे याद है और सबके बीच में क्या रिलेशन है, वो सब याद व्याद रहते हैं ना तो समझ आता है हाँ भाई ये बंदा क्या है। जैसे हम सबको GTA में पूरा पता है भाई कौन क्या है, किसके साथ रहता है, कहाँ रहता है, कि घर से एक गाड़ी के टायर तक हमें उनकी इन्फॉर्मेशन है, तो मज़ा भी आता है फिर। बड़ी गाय साइबर पंक और वॉच डॉग्स लीजन ना एकदम पूरी मिक्स सी हो जा रही है, समझ नहीं आ रहा लास्ट टाइम हमने हैकिंग इसमें करी थी या इसमें करी थी, दोनों ही भाई बिल्कुल सेम हो गई है, दोनों में ही कैमरे हैक हो जाते हैं और क्या ही बोलूँ मैं। वॉच डॉग्स लीजन की तो यार सच्ची में बहुत मतलब एपिसोड रही गए यार, तो इसीलिए मैं सोच रहा हूँ उसको ना थोड़ा सा पोस्ट डालते हैं, साइबर पंक को कंटिन्यू मार के एंड करते हैं, क्योंकि साइबर पंक में मज़ा आ रहा है काफ़ी ज़्यादा, नाम ही इतना ज़्यादा खतरनाक है भाई साइबर पंक। हाँ ब्रो हिटमैन 2 तो एकदम बड़े हाउ सॉन्ग लीक्ड, क्या बोले यार फैंटेक्स भाई, अब भाई माइनक्राफ्ट की वीडियो कब आएगी, माइनक्राफ्ट की वीडियो कल तो देखो ब्रो सॉन्ग आने वाला है, परसों माइनक्राफ्ट की वीडियो आ जाएगी, फिर GTA आ जाएगी, ठीक है पक्का। GTA का मैं फिक्स नहीं कर सकता बट हाँ कोशिश है कि कल सॉन्ग, फिर माइनक्राफ्ट, फिर GTA, फिर एविलन 2, फिर हिटमैन। हिटमैन तब तक शायद हिटमैन की डेट क्या थी मैं भूल गया, ऐसे कैसे हो गया भाई, 21 थी क्या थी, सॉरी 2 क्यों लिख दिया मैंने, हिटमैन 3 20 जनवरी। ओ भाई भाई ये तो कल ही लॉन्च हो रही है भाई अपने सॉन्ग वाले दिन, इन्होंने गाइस हमारी डेट चुरा ली क्या या फिर हमने इनकी चुराई है, ठीक है कोई नहीं, तो कल ही ये आने वाली है भाई, चलो बढ़िया है फिर तो। हिटमैन स्टार्ट करेंगे यार सीधा, यानी नेक्स्ट एपिसोड माइनक्राफ्ट का नहीं आएगा, हिटमैन 3 का आएगा पक्का, अगर जल्दी से मैं डाउनलोड कर लूँ तो, कहीं ऐसा ना हो कि डाउनलोड ही ना हो रही या फिर कुछ अलग सीन ना हो जाए, कहीं ऐसा हो कि भैया पहले PS5 वाले ही खेलेंगे, PS5 तो हमारे पास है नहीं, आएगा तो लेंगे। किरण गेमर्स ब्रो यू नो लाइव इंसान ऑब्वियसली यार ब्रो, मर्चेंडाइज है भाई हबीबुल्ला ब्रो, मर्चेंडाइज आएगी वही, मैंने उस वाले लास्ट वाला जो है ना इंटरव्यू उसमें मैंने बताया
मर्चेंडाइज का सीन कुछ ऐसा है, मतलब सीधी सी बात है, आने वाले थोड़े टाइम में कुछ अलग टाइप के कुछ यूनिक डिजाइन आएंगे, टेंशन मत करो। मैं भी एक बिगिनर हूँ उज्ज्वल भाई। कोई नहीं ब्रो, आप लगे रहो, स्टार्ट करो, पूरा ध्यान रखो, बाकी मेरा पूरा गला बैठ चुका है इस टाइम। GTA 5 में टॉमी को लाओ टेरिस से फाइट के लिए, ओ भाई खतरनाक। उज्ज्वल भाई आपके जैसे कोई यूट्यूबर नहीं है, आप में बात ही कुछ चला। ऐसा नहीं है यार, ऐसा नहीं है भाई, ज़्यादा ही तारीफ कर रहे हो यार तुम तो। बट हाँ यार, थैंक यू सो मच रोहित कुमार। तो चलो गाइस यार, आज की वाली स्ट्रीम यहीं पर एंड करते हैं, 12 बज चुके हैं। और हाँ, किसी का नहीं, 12 बजे नहीं, अभी 10 मिनट हैं। और हाँ यार, किसी का बर्थडे था, मैं नाम भूल गया, एक सेकेंड। हैप्पी बर्थडे टू यू भाई, यार नाम ही नहीं पता, मैं हैप्पी बर्थडे विश कर रहा हूँ। कहाँ चला गया पता नहीं यार, मैं उसका नेम ही नहीं मिल रहा। जो भी है ब्रो, हैप्पी बर्थडे टू यू, 10 मिनट बाद इसको सुन लेना। स्ट्रीम 10 मिनट पीछे करके देखो, आपको करेक्ट 12 बजे सुनाई देगा। अब ऐसा नहीं है, कहीं हर जगह का टाइम थोड़ा बहुत अलग होता है। जो लोग शायद पाकिस्तान से देख रहे हैं, तो पाकिस्तान का आधे घंटे पीछे होता है टाइम, है ना? ऐसी थोड़ा बहुत टाइम सीन अलग है। फौजी खेलें ब्रो, फौजी तो बिल्कुल खेलेंगे, 26 को आने वाला है ना वो। बाकी मुंबई गलीज का भी ट्रेलर मैंने देखा है, काफ़ी अच्छी भाई, घूस वम्स तो आ रहे थे थोड़े से। अगर ट्रेलर में जैसी दिखी है वैसी ही अगर वो हुई तो भाई बहुत ज़्यादा बड़ी बात है यार, बहुत ज़्यादा, मतलब मज़ा आ जाएगा यार। क्योंकि उसके अंदर ना एक लगा था, थोड़ी सी ना GTA वाली वाइब आई थी, जैसे पुलिस पीछे पड़ जा रही है। बस उसके अंदर गाइस मैंने एक चीज़ नोटिस नहीं करी यार, मैं मुंबई गली इसका ट्रेलर दोबारा देखता हूँ। वो सिर्फ कार कार का ट्रेलर था ना, पैदल नहीं दिखाया था बंदे को चलते हुए एक बार भी। एक मिनट, हाँ दलाल स्ट्रीट, नहीं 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 शुरुआत में तो हाँ गाड़ियाँ हैं भाई, काफ़ी सही लग रही है यार ट्रेलर में तो। जो ऑरेंज वाली कार जाती है पतली पतली गली में, ऑटो के बीच में से निकल गए ऐसे, एक रास्ता बना देना चाहिए था, हाईवे जा रहा सीधा दिल्ली के लिए, तो फिर हम लोग भी दिल्ली वाले भी खुश हो जाते थोड़ा। बट नहीं है, मुंबई से भी खुश है, बस अपने इंडिया का होना चाहिए, बढ़िया है। देखते हैं बाकी कैसी होती है। अभी एक आध जब इसके बीटा वर्जन गेम प्ले आएंगे तो थोड़ा कुछ और जानने को मिलेगा इस गेम के बारे में। अभी तो फिलहाल 39 सेकंड में तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है, मतलब काफ़ी ज़्यादा नहीं, बहुत ज़्यादा ही अच्छी लग रही है इन 39 सेकंड के गेम प्ले में तो। बाकी जब आएगी तो देखते हैं, मुंबई का पूरा मैप होने वाला है। मुंबई के बंदे भाई आँख बंद करके गाड़ियाँ चलाएंगे, पता रहेगा रास्ता कहाँ पर जाना है। मैप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी उन्हें। Bro, how you made the story of GTA different? भाई पता नहीं कैसे यार, पर हो जाता है। भाई Resident Evil Village खेलो। हाँ Resident Evil खेलेंगे बट अभी नहीं, अभी क्या है पहले Hitman एंड करेंगे, Cyberpunk भी पेंडिंग है, RDR2 भी पेंडिंग है, मतलब काफ़ी सारी सीरीज जो है पेंडिंग पड़ी है। ऐसा नहीं है मैं खेलना नहीं चाहता हूँ, खेलना चाहता हूँ, पर Minecraft GTA यार अलग प्यार है उनसे, तो वो भी खेलना है। तो उसके बाद जो फ्री टाइम मिलता है फिर Cyberpunk, Watch Dogs Legion, RDR2 और Evilland 2 खेलूंगा भाई। पहले तो मैं Cyberpunk वगैरह भी थोड़ी देर साइड में रखूंगा, पहले Evilland 2 एंड करनी है। तो चलो गाइस यार, आज की वाली स्ट्रीम यार एंड करते हैं, काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया, मैं भी थोड़ा बहुत थक चुका हूँ, और 12 भी बजने वाले हैं। तो हैप्पी बर्थडे भाई, एंड 20 तो आ ही चुकी है, तो बस यार कल सुबह 9 बजे सब लोग रेडी रहना सॉन्ग सुनने के लिए। और हाँ यार, रेड गाइस करेंगे, टेंशन मत करो, एक स्पेशल स्ट्रीम करेंगे रेड की, जिसमें हम लोग रेड भी करेंगे साथ में सुपर चैट्स भी करेंगे उन लोग पे, ऐसा नहीं कि सिर्फ रेड कर देंगे। क्योंकि देखो यार, रेड से जो सपोर्ट जाता है ना, वो एक एक्चुअल रियल सपोर्ट नहीं होता। मतलब क्या होगा कि ये अब आप बात शायद से आपको शायद थोड़ी सी बुरी लगे, हम लोग क्या करते हैं जाके सब्सक्राइब कर देते हैं, पर जरूरी थोड़ी हम लोग उसे कल जाकर देखेंगे भी या फिर कल को अनसब्सक्राइब कर देंगे। तो हम लोग सीधा वैसी वाली रेड मारेंगे, सब्सक्राइब करने के लिए नहीं करेंगे, थोड़ी देर बैठ के कंटेंट देखेंगे उनकी स्ट्रीम पे, हम लोग पूरा देखेंगे। और ऐसा रहेगा कि अगर आपको अच्छा लग रहा है तो ही सब्सक्राइब करना, तो ही लाइक करना। हम लोग पहले बैठेंगे उनकी स्ट्रीम पर, कम से कम 10-15 मिनट उनकी स्ट्रीम देखेंगे, तो वो जो स्ट्रीम होगी वो पूरी प्रोफेशनली, मतलब अगर अच्छा लगेगा ना कंटेंट तो हम उन्हें सुपर चैट्स भी करेंगे, सपोर्ट करेंगे। और तो ऐसा सीन रहेगा, ये नहीं कि कोई भी रैंडम बंदा उठाया जो आज ही लाइव करना स्टार्ट करा उस पर रेड कर दे, ऐसे नहीं। थोड़ा सा रिसर्च करेंगे कौन बंदा काफ़ी टाइम से लगा हुआ है, कंटेंट अच्छा डाल रहा है नहीं डाल रहा, कंटेंट अच्छा होगा उसका नाम लिख लेंगे कि हाँ भाई ये बंदा है, इस पर रेड करनी है। तो ऐसे हम काफ़ी सारे बंदे नोट कर लेंगे, उसके बाद एक दिन उन सब पे स्ट्रीम को रेड करेंगे। मेरा कुछ ये प्लान है, बट वो करने के लिए मेरे को टाइम नहीं मिल रहा है,
अब ऐसे हर किसी पे रेड, मतलब मैं ये नहीं कह रहा कोई मेहनत नहीं कर रहा, सब मेहनत कर रहे हैं भाई, पर कौन अपने कंटेंट पे अच्छा खासा फोकस कर रहा है, कौन कुछ यूनिक कर रहा है, कौन कुछ बढ़कर कर रहा है, हम उस पे रेड करेंगे। जो मतलब बढ़कर कर रहा है, कुछ यूनिक कर रहा है, बहुत अच्छा कंटेंट डाल रहा है पर वो चल नहीं पा रहा, पहले मैं उन बंदों को ढूंढूंगा वो कौन कौन है, फिर उन पे रेड करेंगे और बैठ के स्ट्रीम देखेंगे। आपको अच्छा लगेगा तो ही सब्सक्राइब करना, जरूरी नहीं रहेगा रेड प्रॉपरली वैसी होगी जैसे रेड होती है, बट हम लोग बैठ के देखेंगे, हमें अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब करेंगे। ये नहीं कि भाई सब्सक्राइब कर दिया और फिर चार दिन बाद भाई के 10,000 सब्सक्राइबर, मान ऐसे नहीं है, मान लो उसके कुछ सब्सक्राइबर्स हो गए 1,000 सब्सक्राइबर्स, बस उसको कोई देखने नहीं जा रहा, तो वैसे नहीं। अगर आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना है। बाकी आज की वाली स्ट्रीम गाइज यहीं पर एंड करते हैं, उम्मीद है आपको ये वाली स्ट्रीम अच्छी लगी होगी और जो कल सॉन्ग आ रहा है वो भी अच्छा लगेगा। बाकी आप लोग देखना, एंड हाँ उस पर 1,000,000 कमेंट्स का एम है, तो आपके जो भी भाई बंधु है, फ्रेंड्स वगैरह है, जितने भी स्कूल वगैरह के दोस्त हैं, सभी के साथ वो गाने को जरूर से शेयर कर देना। और हाँ जो भी इंस्टाग्राम पे, चलो छोड़ो वो आप खुद ही कर लोगे, वो मैं अभी नहीं बताने वाला, ठीक है। तो चलो गाइस आज की स्ट्रीम यहीं पर एंड कर दिया, गुड बाय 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 बाय, कल रेडी रहना 9 बजे। Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the songs, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah. Able, oh yeah. I'm stable, oh yeah. No label, oh yeah. You know me, I have only a path. I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah. Fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Stable, oh yeah.